ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਰਹਿਮਾਨ ਰਹੀਮ ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕੁਮ ਜੀ ਆਇਆਂ ਨੂੰ ਤੇ ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ ਮਾਰਨਿੰਗ ਮਾਰਨਿੰਗ ਵਿਦ ਰੈਂਬੋ ਐਂਡ ਸਾਹਿਬਾ ਦੇ ਨਾਲ ਹੱਸਦੇ ਰਹੋ ਵਸਦੇ ਰਹੋ ਖਾਂਦੇ ਰਹੋ ਜੀਉਂਦੇ ਰਹੋ ਗੁੱਡ ਮਾਰਨਿੰਗ ਵੈਲਕਮ ਟੂ ਆਰ ਸ਼ੋਅ ਮੈਂ ਹੂੰ ਆਪਕੀ ਹੋਸਟ ਸਾਹਿਬਾ ਮੈਂ ਆ ਜਾਨ ਰੈਂਬੋ ਸਵੇਰ ਕੇ ਰੰਗ ਆਪਣਾ ਕੇ ਸੰਗ ਜੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਤੇ ਦੇਖਦੇ ਨੇ ਰੋਜ਼ ਦੇਖਦੇ ਨੇ ਇਸ ਵੇਲੇ ਬੱਚੇ ਚਲੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਸਕੂਲ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਭਰਾ ਨੇ ਉਹ ਚਲੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਦਫ਼ਤਰ ਤੇ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਕੰਮਾਂ ਤੇ ਪਿੱਛੇ ਰਹਿ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ ਮੇਰੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਤੇ ਮੇਰੀਆਂ ਭਾਬੀਆਂ ਬੇਗਮਾਤ ਉਹ ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਟੈਨਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਫ੍ਰੀ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਚਲੋ ਜ਼ਰਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੀ ਦੇਖ ਲਈਏ ਔਰ ਜ਼ਰੂਰ ਦੇਖਦੀਆਂ ਨੇ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਿ ਇਹ ਜ਼ਰਾ ਸਪੈਸ਼ਲ ਟਾਈਮ ਕੱਢ ਕੇ ਦੇਖਦੇ ਨੇ ਔਰ ਸਾਨੂੰ ਪਸੰਦ ਕਰਦੇ ਨੇ ਔਰ ਸਾਡੇ ਸ਼ੋਅ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਪਸੰਦ ਕਰਦੇ ਨੇ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਅੱਛਾ ਜੀ ਪਹਿਲੇ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਡਰੈਸ ਕਾ ਬਤਾਤੀ ਚਲੂੰ ਕਿ ਡਰੈਸ ਹੈ ਮੇਰਾ ਕਾਟਨ ਜੀਨੀ ਕਾ ਔਰ ਇਨਕਾ ਹੈ ਗ੍ਰੈਵਿਟੀ ਕਾ ਹਾਂਜੀ ਗ੍ਰੈਵਿਟੀ ਇਹ ਪੁਰਾਣੀ ਬਾਤ ਥੀ ਇਸ ਲਈ ਮੈਨੇ ਕਾ ਚਲੋ ਕੋਈ ਜਲਦੀ ਕਰ ਦੇ ਅੱਛਾ ਜੀ ਨਿੱਕੀ ਜੀ ਗੱਲ ਇਹ ਕਿ ਅਸੀਂ ਅਗਰ ਚਲੇ ਜਾਈਏ ਆਪਣੇ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਦੇ ਟਾਈਮ ਜ਼ਰਾ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਛੋਟੇ ਸਾਂ ਜਾਂ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਵੱਡੇ ਛੋਟੇ ਸਨ ਉਸ ਵੇਲੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਜਿਹੜੇ ਇੱਕ ਫੈਮਿਲੀ ਸਿਸਟਮ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਕਿ ਸਾਰੇ ਰਲ ਮਿਲ ਕੇ ਰਹਿੰਦੇ ਸਨ ਜੁਆਇੰਟ ਫੈਮਿਲੀ ਸਿਸਟਮ ਇੱਕ ਹਾਂਡੀ ਪੱਕਦੀ ਸੀ ਰਾਤੀ ਸਾਰੇ ਇਕੱਠੇ ਹੁੰਦੇ ਸਨ ਉਹਦੇ 'ਚ ਹੀ ਬਰਕਤ ਹੁੰਦੀ ਸੀ ਰਲ ਬਹਿ ਕੇ ਦੁੱਖ ਸੁੱਖ ਖੋਲਦੇ ਸਨ ਇੱਕ ਦੂਸਰੇ ਦੇ ਉਹ ਪੁੱਛਦੇ ਸਨ ਭਰਾ ਭੈਣਾ ਇੱਕ ਦੂਸਰੇ ਨੂੰ ਹਾਂ ਬਈ ਤੇਰਾ ਦਿਨ ਕੀ ਗੁਜ਼ਰਿਆ ਕੋਈ ਮਸਲਾ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਰਾਤੀ ਘਰ ਦਾ ਵੱਡਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਉਹ ਬਹਿ ਕੇ ਸਾਰੇ ਮਸਲੇ ਕੋਈ ਹੋਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਸ਼ਾਦੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਜੀ ਉਹ ਭਾਬੀਆਂ ਆਈਆਂ ਵਿਆਹ ਹੋਏ ਦੋ ਤਿੰਨ ਭਰਾਵਾਂ ਦੇ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਰਹਿ ਸਕਦੀ ਮੈਂ ਤੰਗ ਹੋ ਰਹੀ ਹਾਂ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਰੈਂਟ ਕਾ ਘਰ ਚਾਹੀਏ ਉਹ ਮੀਆਂ ਵਿਚਾਰਾ ਕਿਰਾਏ ਦਾ ਘਰ ਲੱਭਣ ਤੁਰਿਆ ਆਪਣੀ ਚੰਗੀ ਭਲੀ ਜ਼ਾਤ ਹੀ ਛੱਡ ਕੇ ਅਤੇ ਉਹ ਕਿਰਾਏ 'ਤੇ ਤੁਰ ਪੈਂਦੇ ਨੇ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਆਸਤਾ ਆਸਤਾ ਕੀਤਾ ਜੀ ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਬਹੁਤ ਸੈਪਰੇਟ ਹੋ ਗਏ ਅਤੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਬੜੀ ਫਾਸਟ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਅਤੇ ਇਹਦੇ 'ਚ ਹੁਣ ਸਾਨੂੰ ਬੜੀ ਕਮੀ ਮਹਿਸੂਸ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਮੀਆਂ ਬੀਵੀ ਕੋਲ ਵੀ ਟਾਈਮ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਰਾਤੀ ਬਹਿ ਕੇ ਗੱਲਾਂ ਕਰ ਲੈਣ ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਜਦੋਂ ਬੰਦਾ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਫਿਰ ਉਹਨੂੰ ਵੱਡੇ ਆਪਣੇ ਮਾਂ ਪਿਓ ਜਾਂ ਦੂਸਰੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਦੂਰ ਦਰਾਜ਼ ਨੇ ਉਹ ਯਾਦ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਉਹ ਟਾਈਮ ਯਾਦ ਆਉਂਦਾ ਕਿ ਰਲ ਮਿਲ ਕੇ ਦਾ ਉਹਦੇ ਦੁੱਖ ਵੰਡਣ ਨਾਲ ਦੁੱਖ ਘਟਦੇ ਨੇ ਵੈਸੇ ਹੀ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਕਿ ਲਾਈਫ ਬਹੁਤ ਫਾਸਟ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਬਹੁਤ ਬਿਜ਼ੀ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਅਸੀਂ ਇਹ ਨਕਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਜੀ ਗੋਰਿਆਂ ਦੀ ਔਰ ਗੋਰਿਆਂ ਵਾਲਾ ਅਗਰ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਜਾ ਕੇ ਉੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਰਹਿਣ ਸਹਿਣ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਨਾ ਤਾਂ ਉਹ ਕੰਬਾਈਨ ਫੈਮਿਲੀ ਸਿਸਟਮ ਵੱਲ ਵਾਪਸ ਆ ਰਹੇ ਨੇ ਬਿਲਕੁਲ ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਇਹਦੇ 'ਚ ਕਮੀ ਔਰ ਇਸਲਾਮੀ ਜਿਹੜਾ ਮਾਸ਼ਰਾ ਹੈ ਨਾ ਜੀ ਉਹਦੇ 'ਚ ਰਲ ਮਿਲ ਕੇ ਰਹਿਣਾ ਔਰ ਉਹ ਇਹਦੀਆਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀ ਵਜੂਹਾਤ ਐਵੇਂ ਨਹੀਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀ ਮਾਸ਼ੀ ਔਰ ਵਜੂਹਾਤ ਨੇ ਉਹਦਾ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਫਾਇਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਅਸੀਂ ਗੋਰਿਆਂ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਲੱਗ ਕੇ ਅਤੇ ਆਪਣੇ ਖਰਾਬ ਕੀਤੇ ਨੇ ਖੈਰ ਅਸੀਂ ਵੀ ਵਾਪਸ ਆ ਜਾਓ ਜਦੋਂ ਉਹ ਵਾਪਸ ਆਏ ਨੇ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਨਕਲ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਫਿਰ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਜਾਵਾਂਗੇ ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਨਕਲ ਬੜੀ ਮਾਰਦੇ ਹਾਂ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਠੀਕ ਹੋ ਜਾਵਾਂਗੇ ਵਾਪਸ ਆ ਜਾਵਾਂਗੇ ਜੀ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਜੁਆਇੰਟ ਫੈਮਿਲੀ ਸਿਸਟਮ ਕੇ ਐਡਵਾਂਟੇਜਸ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ ਡਿਸਐਡਵਾਂਟੇਜਸ ਕਮ ਹੈ ਘੱਟ ਨੇ ਤੋ ਇਸ ਤਰਫ ਵਾਪਸ ਆਣਾ ਚਾਹੀਏ ਹਮੇ ਵੀ ਆ ਰਹੇ ਆ ਜਾਓ ਨਕਲ ਕਰੇ ਔਰ ਫਿਰ ਕਰੇ ਤੋ ਫਿਰ ਖੂਬ ਕਰੇ ਔਰ ਅਸੀਂ ਇਹ ਗੱਲ ਇਸ ਕਰਕੇ ਵੀ ਜ਼ਿਹਨ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਏ ਕਿ ਅੱਜ ਇਹ ਕਰ ਦਈਏ ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਪਰੋਣੇ ਨੇ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਮਹਿਮਾਨ ਨੇ ਅੱਜ ਦੇ ਦੋ ਜਨਾਬ ਆਪਣਾ ਬੜਾ ਖੂਬਸੂਰਤ ਕਪਲ ਬੜਾ ਖੂਬਸੂਰਤ ਕਪਲ ਹੈ ਔਰ ਬੜੀ ਦੂਰ ਸੇ ਆਏ ਪਹਿਲੇ ਇਹ ਤੋ ਬਤਾਏ ਨਾ ਬੜੀ ਦੂਰ ਸੇ ਆਏ ਹੈ ਪਿਆਰ ਕਾ ਤੋਹਫਾ ਲਾਏ ਰਫੀ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਜਦੋਂ ਇਹ ਆਵਾਜ਼ ਪਹੁੰਚੀ ਹੋਏਗੀ ਅੱਲਾ ਮੈਨੂੰ ਮਾਫ ਕਰੇ ਛੱਡੋ ਉਹ ਅਗਰ ਕੋਈ ਵੀ ਸੁਣੇਗਾ ਮੈਨੂੰ ਫਾਂਸੀ ਦੀ ਸਜ਼ਾ ਹੋ ਜਾਏਗੀ ਕਿ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਗਾਣੇ ਨੂੰ ਕਿਤਨਾ ਖਰਾਬ ਕੀਤਾ ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਕਿਉਂਕਿ ਮਹਿਮਾਨ ਸਾਡੇ ਦੂਰ ਤੋਂ ਆਏ ਤੇ ਇਸ ਲਈ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਬੜੀ ਦੂਰ ਸੇ ਬਸ ਇਸ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਗਾ ਸਕਦਾ ਬਸ ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ ਹੀ ਗਾਏ ਸੁਬਾਹ ਦਾ ਸੁਰ ਨਹੀਂ ਸੁਬਾਹ ਦਾ ਸ਼ਾਮ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਹੈ ਇਹ ਪ੍ਰੋਣਿਆਂ ਦਾ ਸੁਰ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਦੂਰੋਂ ਆਉਣ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੰਜੀ ਵੈਲਕਮ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਅੱਛਾ ਜੀ ਹਮਾਰੀ ਗੈਸਟ ਹੈ ਸੁਮੇਰਾ ਨਾਜ਼ ਬਹੁਤ ਅੱਛੀ ਬਿਊਟੀਸ਼ੀਅਨ ਹੈ ਔਰ ਉਨ੍ਹਾਂ ਬਲਕਿ ਇਹ ਫੈਮਿਲੀ ਪ੍ਰੋਫੈਸ਼ਨ ਹੈ ਜੀ ਪੂਰੇ ਲੰਡਨ ਮੇਂ ਉਨਕੇ 18 ਸੈਲੂਨਸ ਹੈ ਲੋ 18 ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੁੰਦੇ ਹੈ ਵੈਸੇ ਕਿ ਔਰ ਜਨਾਬ ਇੱਕ ਹੋਰ ਮਹਿਮਾਨ ਨੇ ਜੀ ਬਿਜ਼ਨਸਮੈਨ ਹੈ ਹਾਂ ਅੰਜਮ ਅਮੀਨ ਬੜਾ ਸੋਹਣਾ ਜੋੜਿਆ ਜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗੇਗਾ ਕਿ ਫਿਲਮੀ ਜੋੜਿਆ ਆਹ ਹਾਂ ਹਾਂ ਕੀ ਜੋੜਿਆ ਅੱਲਾ ਨੇ ਜੋੜਿਆ ਜੋੜਾ ਜੋੜਿਆ ਨਾ ਜੋੜਿਆ ਨਾ ਜੋੜਿਆ ਇਹ ਜੋੜੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਅਸਮਾਨਾਂ 'ਤੇ ਬਣਦੇ ਨੇ ਔਰ ਜਦੋਂ ਇੱਕ ਨਸ਼ਈ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਨਾ ਉਹਨੇ ਫੌਰਨ ਖੁਦਕੁਸ਼ੀ ਕਰ ਲਈ ਉਹ ਸਮਝ ਗਏ ਵੈਸੇ ਹਾਂ ਜੀ ਉਹ ਫੌਰਨ ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਅੱਛਾ ਜੋੜੇ ਉੱਥੇ ਬਣਦੇ ਅੱਛਾ ਜੀ ਆਜ ਹਮਾਰੀ ਲੇਡੀਜ਼ ਕਹੀਂ ਵੀ ਨਾ ਜਾਏ ਕਿਉਂਕਿ ਸੁਮੇਰਾ ਨਾਜ਼ ਹਮਾਰੇ ਸਾਥ ਹੈ ਔਰ ਆਪਕੋ ਮਿਲੇਂਗੇ ਬੜੇ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਮੇਕਅਪ ਕੇ ਔਰ ਬਿਊਟੀ ਟਿਪਸ ਮਿਲੇਂਗੇ ਔਰ ਮੁੰਡਿਆਂ ਨੂੰ ਮਿਲਣਗੇ ਜੀ ਨਵੇਂ ਨਵੇਂ ਡਿਜ਼ਾਈਨ ਫਰਾਂਸ 'ਚੋਂ ਜਿੱਥੋਂ ਫੈਸ਼ਨ ਨਿਕਲਦਾ ਉੱਥੋਂ ਆਏ ਨੇ ਸਾਡੇ ਪਰਾਹੁਣੇ ਅਤੇ ਬ੍ਰੇਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਆਉਣਗੇ ਜੀ ਸਿਮੀ ਨਾਜ਼ ਸੁਮੇਰਾ ਨਾਜ਼ ਸਿਮੀ ਨਾਜ਼ ਵੀ ਕਹਿ ਲੈ ਸੁਮੇਰਾ ਨਾਜ਼ ਵੀ ਕਹਿ ਲੈ ਅੰਜੁਮ ਅਮੀਨ ਜੀ ਜੀ ਯੂ ਆਰ ਵਾਚਿੰਗ ਮਾਰਨਿੰਗ ਵਿਦ ਰੈਂਬੋ ਐਂਡ ਸਾਹਿਬਾ ਸਟੇ ਵਿਦ ਅਸ
जी आया नू जी मॉर्निंग विद रैम्बो एंड साहिबा दे नाल हसते रहो वसते रहो खांदे रहो जींदे रहो जनाब साडे परौणे आके बैठ गए ने साडे सामने जी बिल्कुल आ चुके हैं जैसे कि मैंने आपको पहले बताया उनका फैमिली प्रोफेशन है पूरे लंदन में उनके ब्यूटी सैलून्स हैं 18 के करीब और अच्छा, बड़ी बात है और उनकी जो आंटी हैं पहला ब्यूटी सैलून उन्होंने बनाया था लंदन में लंदन में पहला जी बिल्कुल उसके बाद बनना शुरू हुए उनके ब्यूटी सैलून का नाम है बड़ी दूर से आई हैं जैसे कि आपने गाना सुनाया हमें नाज एंड नैद और दूसरे हमारे गेस्ट हैं अंजुम अमीन साहब बहुत बड़े बिजनेसमैन हैं इंपोर्ट एक्सपोर्ट का बिजनेस है हाँ जी मिलते हैं अस्सलामुअलैकुम क्या हाल है ठीक ठाक अलहमदुल्ला ठीक ठाक है पंजाबी गल करो पंजाब दे तुसी मेरे हिस्से की पंजाबी ये बोलेंगे ना नहीं नहीं पंजाबी आंदी है चंगी भली से मैं समझ लूंगी लेकिन बोल नहीं पाऊंगी अच्छा पहले जैसे हम जिक्र कर रहे थे कि यूरोप में जब कहते हैं कि जी हेलो हाउ आर यू क्या हाल चाल है तो क्या कहते हैं बोंजूर कमों सा वा वूज अले बियन मौजू कमा सलवा गीला बिलिया वूज अले बियन वूज अले बियन वूज अले बियन यानी कि मैं ठीक हूं आपका क्या हाल है आपका क्या हाल है वूज अले बियन अच्छा अरेबियन केड़ा वूज अले अरेबियन लेकिन यहाँ कहते हैं कि अल्लाह का शुक्र है अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह जी जी सुमैरा जी तुम यह दसो कि उत्थे ही होंगे सो या इधरों गए हो तुसी नहीं इधर से गए हैं अच्छा लेकिन अगर आप पर्सनली मुझसे पूछे तो एक्चुअली मैं पर्सनली मैं डॉक्टर बनना चाहती थी लेकिन बिकॉज ऑफ मेरी मॉम के वो इस इन दिस प्रोफेशन में थी और यूके में उनका पार्लर था आज से तकरीबन मेरा ख्याल है कुछ 35 years बिफोर एंड माई आंटी शी वॉज द फर्स्ट लेडी इन यूके जिन्होंने पहला एशियन सैलून उधर खोला था अच्छा तो उसकी वजह से फैमिली वाइज कह लें तो इस प्रोफेशन में ऑटोमेटिकली आ गए बस अच्छा अंजुम साहब आप बताइए कि आपका आपका भी फैमिली प्रोफेशन था ये इंपोर्ट एक्सपोर्ट और ये गारमेंट्स का ऐसी शुरू से ही है हमारा लंदन पेरिस हमेशा से हम ना कोई अबाउट 40 years हो गया इसका 40 years मेरा सबसे बड़ा भाई यही का यही बिजनेस कर रहा है उसके पास उसको कर तो 40 साल हो गए ने मेरी फैमिली को मेरी माम को 35 साल हो गए माम को ही है आप खुद कितने साल की है तो मैं कहती हूँ बिकॉज ऑफ माम जो क्योंकि काम करती थी इसलिए शुरू से उनको देखते देखते भी काम में काफी एक्सपीरियंस शुरू से ही आ गया ना तो उन्हीं को देख ट्रेनिंग उन्हीं से ली बाकायदा ट्रेनिंग उसी अगर ऑनेस्टली पूछो तो बिल्कुल सही बेसिकली उन्हीं से ट्रेनिंग ली लेकिन बाद में उसके बाद जो एडवांस कोर्सेज हैं वो सारे यूके में जाके किए अच्छा उधर किए थे उधर से ही सारे किए मेनली टॉनी एंड गाइज एंड विद द बिग कंपनीज के साथ स्वाशकॉफ एंड लॉरियल वगैरह के साथ गोल्डवेल उनके साथ मेनली हमने फिर एडवांस कोर्सेज किए ये तो हम तो नहीं पता होना है मैंने तो समझ ही नहीं आई कि कोर्स अच्छे अच्छे ब्रांड्स के नाम ले रहे हैं अच्छी कंपनीज के इन्हां दे कोर्सेज हो रहे हैं अच्छा ते मतलब 35 साल ए सब तो पहला ब्यूटी पार्लर पाकिस्तान वाला उठे जाके शी वाज द फर्स्ट लेडी एक्चुअली इन यूके अच्छा फिर तो ये तो वो पायनियर हो गए वाजी वाह और 40 साल तो अपना अंजुम भाई ਤੁਹਾਡੇ ਫੈਮਿਲੀ ਉੱਥੇ ਉਹ ਯੂਰਪ ਵਿੱਚ ਬਿਲਕੁਲ ਫਰਾਂਸ ਵਿੱਚ ਯੋਗੋਸਲਵਾ ਕੀ ਕਿਹਾ ਸੀ ਤੁਸੀਂ ਜੀ ਉਹ ਆਪਣੀ ਜ਼ਬਾਨ ਵਿੱਚ ਕੀ ਕਿਹਾ ਸੀ ਉਹ ਡੱਚ ਵਿੱਚ ਕੀ ਕਿਹਾ ਸੀ ਫ੍ਰੈਂਚ ਫ੍ਰੈਂਚ ਆਬੇ ਆਨ ਫ੍ਰਾਂਸ ਆਬੇ ਆਨ ਫ੍ਰਾਂਸ ਹੋ ਗਿਆ ਤੁਹਾਨੂੰ 40 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਯਾਨੀ ਕਿ ça fait 40 ans qu'on est en France ਯਾਰ ਕਿੱਡੀ ਮੁਸ਼ਕਲ ਹੈ ਅਸੀਂ ਸਮਝਨੇ ਆ ਪਸ਼ਤੋ ਹੀ ਮੁਸ਼ਕਲ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਤੇ ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਹੀ ਮੁਸ਼ਕਲ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਲੋਕ ਇਹ ਸਮਝਦੇ ਕੁਝ ਲੋਕ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ ਸਮਝਦੇ ਕਿ ਪਸ਼ਤੋ ਹੀ ਬੋਲ ਰਹੇ ਆ ਮੈਂ ਅੱਛਾ ਸਰ ਮਿਲਦੀ ਜੁਲਦੀ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਹਾਂਜੀ ਅੱਛਾ ਆਪਕੇ ਬਿਜ਼ਨਸ ਮੇ ਕੀ ਚੀਜ਼ ਹੋਣੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਮੈਂ ਬ੍ਰੇਕ ਦਾ ਇਸ਼ਾਰਾ ਹੋ ਗਿਆ ਇਸ ਬਾਤ ਪੇ ਪਹਿਲੇ ਬ੍ਰੇਕ ਪੇ ਚਲਤੇ ਹੈ ਫਿਰ ਪੁੱਛਤੇ ਹੈ ਕਿ ਆਪਕੇ ਦੋਨੋਂ ਕਾ ਬਿਜ਼ਨਸ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਹੈ ਤੋ ਇਸਕੋ ਮੈਨੇਜ ਵੀ ਕੈਸੇ ਕਰਤੇ ਹੈ ਔਰ ਇਨਮੇ ਕੀ ਕੀ ਕੁਆਲਿਟੀਜ਼ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਏ ਅਗਰ ਇਹ ਬਿਜ਼ਨਸ ਕਰਨਾ ਹੈ ਆਪ ਲੋਗ ਔਰ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਉਹ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੇ ਹਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ 40 ਸਾਲ ਦਾ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਹੈ ਫੈਮਿਲੀ ਵੱਲੋਂ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ 35 ਸਾਲ ਦਾ ਜੀ ਆਦੇ ਹੈ ਛੋਟੇ ਸੇ ਬ੍ਰੇਕ ਕੇ ਬਾਅਦ ਸਟੇ ਵਿਦ ਅਸ ਪਾਜੀ ਹਸਤੇ ਬਸਤੇ ਰਹੋ ਵੇਖਦੇ ਰਹੋ ਆਪਣਾ ਚੈਨਲ ਕਿਉਂਕਿ ਆਪਣੇ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਨਾ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਤੇ ਇਹ ਵੀ ਆਪਣੇ ਨੇ ਹੈ ਆਪਣੇ ਨੇ
जी आया नु जी मॉर्निंग विद रैम्बो एंड साहिबा दे नाल साडे नाल ने जी सीमी नाज और अंजुम अमीन जी सो गलाफ शो हां मैं मेरा ख्याल है जब तक ये वाह जब तक ये प्लीज मैंने आपको कहा है कि इधर मैंने टोटल पेट्रोल पंप देखे हैं तो उन पर सब पर बोंजूर लिखा हुआ है यही मतलब है कि हेलो मौजूम बों लेकिन व्हाई यू आर स्पीकिंग फ्रेंच प्लीज आप तो कम से कम पंजाबी बोले मैं तो पंजाबी बोलेंगे ऐसे बुलवावांगे सारीयां जुबानां बुलवावांगे और पता है यूरोप जाएं आप लंदन जाएं तो बड़ा होता है उन लोगों को चाहिए होता है कि किसी तरह पंजाबी बोले या वो इंग्लिश बोलते हैं या पंजाबी बोलते हैं और बड़ा मिस करते हैं अपनी मादरी जुबान जिदी भी है कोई पटवारी है कोई पंजाबी है कोई सिंधी है बलोची वो अपनी अपनी जुबान दिल करता है उन्होंने बोलन क्योंकि उतने वो अंग्रेजी या फ्रेंच या डच बोल बोल के उन्होंने मूँह डिंगे हुए होंगे जदों तक तुम मादरी जुबान ना बोलो नहीं यू आर राइट अगर मेरा इंग्लैंड में एक्चुअली मेरी शादी तो जो है वो पर्सनली मेरी इधर हुई है बेल्जियम में हुई अच्छा। लेकिन वहाँ पे फ्रेंड्स देख दे सुन सुन के और गोरे देख दे के आई वाज सिक इसीलिए मैं लंदन में फिर बाद में क्योंकि मम जो है मेरी लंदन में अच्छा। उधर मैं शिफ्ट हो गई कि नहीं मैंने तो अपने एशियंस में ही जाना है तो क्योंकि उधर उर्दू बोली जाती है पंजाबी बोली जाती है गुजराती है उधर बहुत मिक्सचर है ते उथे लंदन दे मतलब कोई बंदा नहीं मिला कि एडे दूर जाके फिर अंजम भाई नाल ब्याह किया ये तो अब किस्मत की बात है ना घूम घुमा के जिधर से होनी होती है उधर हो ही जाती है वैसे पाकिस्तान को मिस करती हैं यहाँ की जो चीज़ें थी पुराने ट्रेडिशंस वगैरह और क्योंकि फैमिली तो आपकी सारी वहाँ है जैसे आपने बताया एक्चुअली कुछ बातें होती हैं जिन्हें इंसान मिस करता है अपने मुल्क की अपना मुल्क तो ऑफ कोर्स वो बिल्कुल मिस होता है लेकिन लेकिन कहती है ना कि क्या कहते हैं नहीं क्योंकि शुरू से अटैचमेंट तो बेशक हम ब्रॉट अप यहाँ पर हुए हैं लेकिन मैम की वजह से कि वो आती जाती रहती थी और ज़्यादा हमारा इतना ज़्यादा बाहर निकलना वगैरह भी तो नहीं होता था ना इसलिए इतना ज़्यादा तो हमें थिंग्स का नहीं पता अब तकरीबन मेरा ख्याल है 16 ईयर्स हो ही गए हमें ऑलरेडी उधर जाए गए को तो आप यूज्ड टू हो गई होंगी वेरी यूज्ड टू हाँ अब लेकिन यहाँ इतने अरसे बाद पाकिस्तान आए तो यहाँ आपको क्या चेंज क्या लगा चेंज आया कोई हमारे मुल्क में पाकिस्तान इहदा जवाब इन्होंने मैंने पहले दे दिया सी फिर इन्हों को लवेंगे अच्छा हाँ की तब्दीली देखी है मतलब किस फील्ड में किस चीज़ में आप तब्दीली पूछ रहे हैं लोगों में तब्दीली या वैसे माहौल में माहौल में जहाँ तक तो मैं ऑनेस्टली बताऊँ कि जहाँ तक मैंने मीडिया में देखा है वो तो उन्होंने स्केयर करके ही भेजा था लेकिन अब मैं पर्सनली आई हूँ तो मैंने इतना देखा नहीं कि इतने बुरे हालात हैं तो ज़्यादातर तो वो हमें डराते ही रहती हैं कभी ये हो गया वो हो गया अफगानिस्तान का या ईरान का सुनने क्योंकि मीडिया ने तो पकड़ नहीं वो चीज़ है ना जो गलत चीज़ हो या जो ज़्यादा ड्रामाटाइज करके बताया जाता है एग्जैजरेट करके और बताया जाता है जिवें हुण दूसरे मुल्क के हालात खराब ने तो बंदे का दिल नहीं करता कि नहीं नहीं कोई कहे अफगानिस्तान असं कहे नहीं जाना लेकिन उत्थे भी तो रह रहे इस तरह दूसरे जो लोग ने जो पाकिस्तान नहीं आए वो खबर शबर सुन के वो कहते हैं पाकिस्तान चलो तुम पाकिस्तान के तो कि अलहमदुल्ला देखो तुम आए हो आराम नाल टुर फिर रहे हो खा पी रहे हो अभी तक जिंदा है हाँ अलहमदुल्ला तुम की फर्क कह रहे सो मैंने शो तो पहले कि जी की तब्दीली आई है तब्दीली मैंने इतनी ज़्यादा नज़र नहीं आई जर तुम सही दसा वही पाकिस्तान जो मैंने 20 साल पहले देखा सी वही मैंने अज भी नज़र आ रहा है लेकिन सिर्फ एक तब्दीली आई कि महंगाई नज़र आ रही लगता मैं महंगाई नज़र आ रही है अच्छी गल की कोई तब्दीली नहीं उंजदे रोड उंजदी गलियां वही सिस्टम वही तरीके वही पाकिस्तान लेकिन थोड़ा सा भी कुछ है कुछ डिवेलप भी हुआ है ये हाँ नहीं नहीं वो बिल्डिंगें कुछ बनी हैं कुछ नज़र आ रही हैं कि हाँ कुछ ना कुछ लोग अपनी तरफ से कोशिश कर रहे हैं जा रही हैं अपने कामों में हाँ। लेकिन वो जो कल्चर है ना मुझे वहीं लगा वहीं वहीं तो मेंटेलिटी तो इन लोगों की कभी चेंज हो भी नहीं सकती अभी शुरू में जब आपने मुझे ये आपने ये कहा ना कि ससुराल सिस्टम या फैमिली सिस्टम हाँ। लेकिन पर्सनली ये नहीं है कि मेरी उधर जाके कोई सोच चेंज हो गई है लेकिन मेरा पर्सनली ये ख्याल है कि आई थिंक सो कि ये जो सदियों से एक सास बहू की लड़ाई चल रही है मेरा ये पर्सनली एक्सपीरियंस कह लें या मेरी थिंक कह दें कि वो यही है कि लड़ने से बेहतर है कि आप अलग हो जाओ और रह गई बात है कि आप कहते हो कि जी मिलना तो वो तो आप वैसे भी मिल सकती हैं वैसे भी इकट्ठे रह सकते हैं इकट्ठे रहने से तो इकट्ठे नहीं होता ना बंदा समटाइम ये होता है सालों आप इकट्ठे रह रहे हो लेकिन आप इकट्ठे नहीं होते और समटाइम आप सदियों बाद भी मिलते हो सालों बाद भी मिलते हो तो आपको ऐसे लगता है कि जैसे आप सदियों से उसको मिलते हो तो आपका जहाँ तक माँ बाप तो की तो खैर कोई मुकाबला नहीं है
माँ बाप तो ऑफ कोर्स, लेकिन आपने बात की थी फैमिली सिस्टम की, फैमिली सिस्टम जी सारी जैसे है। वो जैसे फॉर एग्जांपल अब वो है आपकी देवरानी है जेठानियाँ, वो ऐसे ही आपके साथ ना ज़बरदस्ती भी कंपटीशन करती है जरा सा, वो मतलब जो वो चीज़ होती है ना आई थिंक सेपरेट रह लो, लेकिन नहीं प्यार चीजें अवॉइड हो जाती हैं लड़ने से बेहतर है, या वो हमारी मेंटेलिटी तो चेंज होनी नहीं है, जो हमारी थिंकिंग शुरू से चली आ रही है ना वो चेंज नहीं होनी, नहीं ये साढ़े हर घर च नहीं होता, ये किधे किधे होता है, लेकिन हर घर च आराम प्यार मोहब्बत नाल रहया जांदा, काफी घर वैसे भी देखे हैं हमने कि जहाँ पे प्यार मोहब्बत और वो एक दूसरे के बगैर रहते नहीं है, उनसे एक फैमिली थी जो अलग जाके उन्होंने रहना शुरू कर दिया तो वो वापस आ गए, वापस आ गए कि नहीं मैंने हमने उसी में रहना, नहीं वो उसमें पता क्या, उसमें एक और चीज होती है, उसमें होती है कि आपकी जरूरत, फॉर एग्जाम्पल अगर आप दोनों काम कर रहे हैं तो फिर आपको ज़रूरत पड़ जाती है कि भई हमारे बच्चे किसने रखने हैं या ये करना है या वो करना है, चलो घर आएंगे तो खाना तो बना होगा ना, यानी ये तो फिर सेल्फिशनेस हो गई ना कि आपको किसी की ज़रूरत है, तो प्यार को तो आई थिंक आप दूर रह के भी कायम रख सकती हैं, उसमें इकट्ठे रहने की मुझे लॉजिक समझ नहीं कुछ आई। अच्छा लेकिन जैसे यहाँ पे यूरोप तो सही रंग चढ़े रंग चढ़ा रंग चढ़ा है जी, वो जेड़ा ना मन नहीं रहा बोरियां दे नाल रह रह के ना कि नहीं ये सेल्फिशनेस होती है, उसकी जरूरत है, मैं आऊंगी तो खाना पका होगा, तो ओदे ए वे कि उस सारे जदों रल मिल के रहंदे ने ना वो उन्हां दे काम फिर एक दूसरे दे डिवाइड होए होंदे ने, हुण खाना एक बंदे दा काम है तो वो ही पकाएगा सारियां वास्ते, तो दूसरा कोई होर काम करेगा, वो कोई होर काम करेगा, इंज रल मिल के ना काम वंडे जाते हैं, हुण तुसीं जिहड़ी उत्थे जिंदगी गुजारदे हो ब्यूटी पार्लर तो आए तो घर आए तो बैठे भी नहीं, बड़े बड़े बर्तन धोते झाड़ू बच्चे तैयार किया, बंदा पागल हो जाता थोड़ी देर बाद इंज करके डिग गया तो उत्थे ही सो गया, सवेरे अख खोली तो फिर उठ के काम से चला गया, गोरा तंग हो गया। आप इन चीजों को कैसे मैनेज करती हैं अपनी जैसे लाइफ है बाहर आप, लेकिन आप ये देखो कि हर बंदा जो है ना वो इंडिपेंडेंस को पसंद करता है, आप भी पसंद करोगे, जैसे आपका आप दिल चाह रहा है कि मैं जरा थोड़ी देर सो जाऊं या थोड़ी देर कर दूं, जब आपको पता होगा इर्द गिर्द कोई मतलब आपको क्रिटिसाइज करने वाला है या आपको कहेगा या इतने बजे उठी या उतने बजे, कम से कम आपकी इंडिपेंडेंस पर ना तो आपके पास होता है ना, क्या आप इतने बजे उठे, बहुत सारे फायदे भी है लेकिन नुकसान भी बहुत, नुकसान भी हर चीज के फायदे भी है नुकसान भी, लेकिन वो जिंदगी तो सानू मुश्किल लगती है, अपने मान नाल दसो, नहीं मैंने मैंने ये बात नहीं की है कि आप क्योंकि माँ बाप कितनी देर सोते हो, चलो ऐ दसो, नहीं सोने की बात नहीं मैंने की, मैंने एक एग्जांपल बात की है, अल्हम्दुलिल्लाह हर घर आ जाओ अल्लाह के फजल नाल सात बंदे ने तो सात दे सात सोते ने, लेकिन ऐसा शहनशाही नहीं आप पाकिस्तान की तो खैर क्या बात है, लेकिन नहीं रीसा पाकिस्तान दियां इथे किसी भी शायद आका नहीं, नो डाउट सानू नजर किसी दी लग गई है किते चीनी नहीं किते आटा नहीं, आप देखें आप यहाँ का लाहौरी नाश्ता करें आपको ऐसी मजेदार नींद आएगी, उसके बाद जब आप खाना खाएंगे लेकिन बिरयानियाँ शिरयानियाँ ये फिर आपको ऐसा एक कहलूला होएगा, फिर एक आराम से आप दोपहर पे भी एक अच्छा सा एक नैप ले लेंगे ठीक है ना, फिर जब आप रात का खाना खाएंगे ना टिक्के कबाब ये वो फिर आपको रात को भी बड़ी अच्छी नींद आएगी, होगा नींद भी वो बिल्कुल ठीक है, लेकिन अगर एज ए हॉलीडे वाइज तो ठीक है, लेकिन जिंदगी को सरवाइव करने के लिए आई थिंक काम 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 ऐसे नहीं कायदे आजम ने कह दिया, और हमारे मज़हब में भी ये है कि ज़रूरी है कि बाहर वगैरह, तभी तो यहाँ पे हर बंदा लेज़ी नज़र आता है, हर बंदा बस रिलैक्स है और कहता है जी हमें ये नहीं है हमें वो नहीं है, तो जब तक आप अपनी फुल एफर्ट नहीं करोगे तब तक, और उधर देखो कितनी एक्टिव बना है हर बंदा जो है अपनी ड्यूटी पर है, आ रहे हैं जा रहे हैं सब काम हो ही रहा है ना आखिर, बल्कि जहाँ तक रह गई बात वुमेंस की, यहाँ पर है बस मेकअप का पता है और जी पार्लरों में जाके और बुटीक से कपड़े खरीद लो, हमें हम लोगों को पूछो कि हमारे क्या हालात होते हैं, सारा दिन नहीं पार्लर है, लेकिन मैं बात कर रही हूँ यहाँ की औरत की और वहाँ की औरत की, अच्छा। वहाँ पे डबल ड्यूटी कर रही है वो, और उसके बावजूद भी अगर उनको अल्लाह ने इधर इधर बिजनेस भी संभाल रही है, घर भी संभाल रही है, बच्चे भी संभाल रही है, अल्लाह ने सीमी जी अल्लाह ने औरत नु आराम वास्ते बढ़ाया, डबल डबल ड्यूटी वास्ते नहीं बढ़ाया, बस वही ना मैंने कह दिया ना कि मेंटेलिटी हमारी मेंटेलिटी कभी चेंज ही नहीं हो सकती, इसीलिए तो हमारा मुल्क तरक्की नहीं कर रहा, अल्लाह ने जब बढ़ा देता है असि वो मेंटेलिटी ओदे च नहीं, अल्लाह ने बिल्कुल ऐसे नहीं, मर्द औरत आराम करे मर्द कमाए
औरत कार दो देखे, मर्द बाहर दे काम देखे। अच्छा, सीमी सीमी की पर्सनालिटी मुझे लगती है बड़ी डोमिनेटिंग और बड़ा वो पैशनेट लगती है अपने काम के मामले में। क्या ख्याल है? ब्रेक के बाद आपसे पूछते हैं कि क्या ख्याल है आपका। केना कोई तो अनु रो बिच इन्होंने रखे केड़ी रो बिच जी। स्टे ट्यून, वी विल बी बैक सून। पाजी अपना चैनल अपने लोग देखते रहो। मॉर्निंग विद रैम्बो एंड साहिबा और हमारे साथ हैं सीमी नाज और अंजुम अमीन साहब। जी जी, ब्रेक पे जाने से पहले बात हो रही थी कि सीमी की जो पर्सनालिटी है, हार मानने वाली नहीं, बड़ी डोमिनेटिंग है और अपनी काम के मामले में बड़ी पैशनेट है। आपका क्या ख्याल है? व्हाट डू यू थिंक? मैं भी उतना ही पैशनेट हूँ अपने काम के मामले में, लेकिन आप मुझे बड़े रिलैक्स लग रहे हैं। इसलिए रिलैक्स लग रहा हूँ क्योंकि मैं उस बात पर खुद डोमिनेट करता हूँ उसको। अच्छा, मतलब काम के मामले में, काम के मामले में खुद मैं भी अपना पूरा कंट्रोल, काम नहीं छोड़ देते, नहीं छोड़ना। अच्छा, एक बिजनेसमैन के लिए क्या जरूरी है, किन क्वालिटीज का होना जरूरी है? जो आपका बिजनेस है इंपोर्ट एक्सपोर्ट का, गारमेंट्स का, उसमें अप टू डेट होना लाजमी है। अच्छा, कि क्या फैशन जा रहा है क्या? ऑल द टाइम, एवरी टाइम कुछ न्यू आए उसी वक्त फौरन आपके पास सबसे पहले होना चाहिए, तब आपको प्रोडक्ट्स को इजी आप अपना आगे चल सकते हैं, आगे चल सकते हैं। तो कौन सी कंट्री आप क्या समझते हैं ज्यादा डीलिंग्स में ज्यादा बेटर है? किड़े मुल्क तो मंगवा रहे हो? मोस्टली मैं पेरिस से कर रहा हूँ। अच्छा, पेरिस से सारा है, मिलान में सबसे पहले शुरू होता है वैसे जो स्टाइलिंग फैशन निकलता है, मिलान तो निकलता है, मिलान से निकलता है, क्योंकि उन्होंने और कोई काम नहीं, वो हर रोज उनकी रेपुटेशन है, कभी कमीज नु शर्ट नु इधरों काट देने, कदर इधरों कोना निकले आते, कदर इधरों उतो मोंडा गायब हो जाता। लेकिन तुम्हें ये नहीं पता कि तुसी उन्होंने दे कोई स्टाइल पा के, वो ना उन्होंने स्टाइल कोई आंदा। हां जी, मैं यही कहना उतो टुरदा, मिलान तो टुरदा है। हां जी, फिर आगे फिर पेरिस जांदा है। अच्छा, पेरिस, लंदन, फिर न्यूयॉर्क, टोक्यो, ਇਹਨਾਂ ਮੁਲਕਾਂ ਜਾਂਦਾ। ਫਿਰ ਅੱਗੇ ਫਿਰ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਆਉਂਦਾ, ਫਿਰ ਬਾਅਦ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਆਉਂਦਾ ਜਦੋਂ ਪਿੱਛੇ 10 ਰੋਜ਼ ਦੇ 10 ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਆ ਜਾਂਦਾ। 10 ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਮਤਲਬ ਤੁਸੀਂ ਇਤਨੇ ਪਿੱਛੇ ਆ ਗਏ 10 ਸਾਲ ਬਾਅਦ? ਨਹੀਂ 10 ਸਾਲ ਤਾਂ ਨਹੀਂ, ਚਲੋ ਕਾਫੀ ਦੇਰ ਬਾਅਦ ਆਪਾਂ ਨਾ ਲੇਟ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਨਹੀਂ, ਲੇਕਿਨ ਅਬ ਤਾਂ ਮੀਡੀਆ ਇਤਨਾ ਫਾਸਟ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ। ਹਾਂ, ਬਿਕੋਜ਼ ਆਫ ਇੰਟਰਨੈਟ, ਇੰਟਰਨੈਟ ਨੇ ਕਾਫੀ ਆਪਕੋ ਥੋੜਾ ਬਹੁਤ ਨਾ ਉਹ ਨਜ਼ਰ ਆਤਾ ਹੈ। ਇੱਕ ਤਾਂ ਉਹ ਹੈ ਕਿ ਆਪ ਉਹ ਜੋ ਸੌਂਗਸ ਵਗੈਰਾ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਵਗੈਰਾ ਉਹ ਆਪਕੋ ਬਤਾ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਜੋ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਸੌਂਗਸ ਉਸਮੇ ਆਪਕੋ ਸਟਾਈਲਸ ਨਜ਼ਰ ਆਤੇ ਹੈ, उन्हीं के वो स्टाइल्स कॉपी करते हैं जो स्टार्स होते हैं उनके या सिंगर्स होते हैं या जो बिग ब्रांड्स वही फेमस होते हैं, वही स्टाइल्स उनको लेकर आगे पब्लिक को सप्लाई करते हैं। मतलब उन लोगों को कोई काम नहीं, वो रोज एक नई शर्ट या नई पैंट खरीद रहे हैं, बस उनका काम ही यही है, और कोई काम नहीं। और पहले तो सिर्फ लड़कियां होती थी, हुन तो लड़के भी आ गए इस चक्कर में। अच्छा, वो भी बाहर गए हैं तो अभी समझने से कि गोरे जड़े ने ना वो मतलब शॉपिंग शूपिंग या मेकअप नहीं करते होंगे, लेकिन जी वो अले अपना शॉपिंग मॉल खुलिया नहीं ਤੇ ਬਾਹਰ ਲੈਣ ਲੱਗੀ ਹੁੰਦੀ ਸੀ ਔਰਤਾਂ ਦੀ ਗੋਰੀਆਂ ਦੀ। ਯਾ ਰਾਈਟ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਐਨਾ ਸ਼ੌਕ ਹੀ ਸ਼ਾਪਿੰਗ ਦਾ, ਬਿਲਕੁਲ ਬਿਲਕੁਲ, ਅਸੀਂ ਸਮਝਿਆ ਸਾਡੀਆਂ ਔਰਤਾਂ ਨੂੰ ਹੀ ਕਿ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਇਹ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਇਹੀ ਸਿਸਟਮ ਹੈ, ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਔਰਤ ਹੋਏਗੀ। ਲੇਕਿਨ ਜੈਸੇ ਨਾਜ਼ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਯਹਾਂ ਕੀ ਔਰਤੋਂ ਕੋ ਕੋਈ ਕਾਮ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਪਾਰਲਰ ਜਾਤੀ ਹੈ, ਸ਼ਾਪਿੰਗ ਕਰਤੀ ਹੈ, ਘਰ ਮੇ ਸੋਤੀ ਹੈ, ਤੋ ਮੈਂ ਤੋ ਸਮਝਤੀ ਹੂੰ ਕਿ ਵਹਾਂ ਕੀ ਔਰਤੇ ਤੋ ਹਰ ਵਕਤ ਸ਼ਾਪਿੰਗ ਕਰਤੀ ਰਹਤੀ ਹੈ, ਵੋ ਤੋ ਕਾਮ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕਰਤੀ। ਜਦੋਂ ਮੈਨੇ ਸ਼ਾਪਿੰਗ ਮਾਲਸ ਕਾ ਹਾਲ ਦੇਖਾ ਹੈ ਵਹਾਂ ਪੇ। नहीं, मैंने बात की है प्रोफेशनल में हैं जो औरतें, उनकी बात कर रही हूँ मैं, जो तो घर में बैठी हैं या जो जैसे गोरियाँ हैं जो जॉब नहीं करती, जो जॉब सीख कर हैं और बस उनको उनको पता है कि गवर्नमेंट ने पैसे दे देने हैं और बस जाके खर्च आने हैं, उनको ना तो ये फिक्र होती है कि भाई बच्चों को बनाना है या बच्चों को के लिए कुछ करना है, तो वो उनकी वो और कैटेगरी की हैं। मैं जो बात कर रही थी पहले वो कर रही थी प्रोफेशनल औरत की, कि जिसने बिजनेस कर लिया या जिसने जॉब कर ली उसकी ड्यूटीज़ में बढ़ जाती हैं, बल्कि डबल ट्रिपल हो जाती हैं। अच्छा, उधर एक तो टाइमिंग भी थोड़ी ना उनकी जो जॉब की है शॉर्ट है, मतलब फॉर अबाउट 35 आवर्स अ वीक काम करते हैं, 35 घंटे बस। अच्छा, यहाँ पे थोड़ा सा हाँ दैट्स इट, गोरों का ये सिलसिला, वो कहते हैं बस ये शुरू किया 8 बजे 4 बजे ख़त्म, 2 घंटे के दरमियान में ब्रेक आएगा लंच टाइम, तो वो बस करके दैट्स इट, आगे नहीं वो ओवर टाइम नहीं करने की कोशिश करेंगे, दैट्स इट। उनको कहते हैं गुजारा हो रहा है, उसी से मज़ा लें, उसी से जिए, जिन्हें जिते कहते हैं ना कि मतलब साढ़े बिजली क्यों काटे, साढ़ा सारी रात बाजार खुलिया रहता है, उत्थे वे वे शॉपिंग मॉल ने वो 5 बजे बंद हो जाते हैं, 5 बजे तो बाद सवाए
ये होटल या रेस्टोरेंट या बार बार या उस तो अलावा कुछ नहीं खुले मिलता। कुछ ये हैं स्टोर, जनरल स्टोर्स जो खाने पीने के हैं वो 24 आवर खुले हैं, बाकी सब बंद, शॉपिंग मॉल बंद। अच्छा, वहाँ की इतनी बिजी लाइफ, अब आप पाकिस्तान आई हैं तो यहाँ पे एकदम रिलैक्स, तो दिल नहीं चाहता कि थोड़ा सा अरसा लंबा हो जाए तो ज़रा? नहीं, मैंने ये पहले ही आपको कहा है कि एज ए हॉलीडे वाइज तो ठीक है कि आप लोग एक वीक के लिए, दो वीक के लिए, अपने माइंड को सेट करने के लिए, रिलैक्स देने के लिए आप किसी भी कंट्रीज़ में जाओ, और पाकिस्तान जो हर बंदा अपनी कंट्री में जाने को प्रेफरेंस करता है, तो ऑफकोर्स दैट्स वाई हम इधर आए। लेकिन ये है कि आई डोंट थिंक सो कि आपको ऑल द टाइम ही रिलैक्स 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 ही रहना चाहिए, लेकिन ठीक है, घूमना फिरना चाहिए, बिजनेस लेती है। हाँ, बिजनेस काम करना चाहिए, टाइम काम करना चाहिए, बिल्कुल। तुसी इत्थे आके मतलब कितने दिन रह सकते हो, ज्यादा तो ज्यादा? अभी तो मुझे 3 दिन हुए हैं तो मुझे लग रहा है जैसे पता नहीं 3 महीने हो गए हैं। तो साडा भी यही हाल होंदा है, असि जद उत्थे जाने असि कहने कदों महीना मुकेगा, काम मुके ते वापस जाइए। क्योंकि फिर वही बात, जब आप उस रोल अप में आते हो ना तो ऑटोमेटिकली वो आपका एक सिस्टम बन जाता है और आप उसमें फिर वो एडजस्ट हो के तो टाइम मतलब टाइम स्टेबल आपकी बन जाती है, उसके मुताबिक आप चलना शुरू हो जाते हो। अच्छा, फैमिली में आपके बहुत सारे ब्यूटिशियंस हैं, तो आपका तो हेयर कटिंग से है ना, आप हेयर ड्रेसर हैं? ये एक्चुअली अगर सच पूछो तो हम ऑलराउंडर हैं, वी कैन डू हेयर, वी कैन डू ब्यूटी, एवरीथिंग हम कर लेते हैं, क्योंकि एक्सपीरियंस इतना ज़्यादा है और आहिस्ता आहिस्ता करते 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 वो हर चीज़ में हमने अपनी मतलब के एक्सपीरियंस ले लिया हुआ है। यूरोप में ज़्यादा किस किस्म के क्लाइंट्स आते हैं आपकी शॉप में, वो क्या डिमांड होती है उनकी? हमारी शॉप का जहाँ तक सवाल है तो हमारी शॉप क्योंकि है ही तकरीबन काफ़ी हद तक एशियन एरिया में है, इसलिए मेनली तो एशियन ही है, पर गोरे भी आते हैं, एशियन काले भी आते हैं, और उधर की काफ़ी कम्युनिटी हैं जो एशियन में ही काउंट होती है, जैसे गुजराती और श्रीलंकन, काफ़ी मिक्स एक्चुअली कम्युनिटी है उधर। अच्छा, जो डार्क कॉम्प्लेक्शन के लोग हैं, हाँ, तो वो किस टाइप का मेकअप करवाते हैं? ऑफकोर्स ये तो वेरी नेचुरल सी बात आप पूछ रहे हो कि जो जो डार्क होगा वो फेयर होना चाहेगा, और जो फेयर होगा वो कहेगा कि मुझे, वो जो बिल्कुल नीग्रोज होते हैं, बिल्कुल ब्लैक, हाँ, उनके लिए किस किस्म की जैसे बेस होती है ना, वो ज़्यादा मेकअप करवाना पसंद करते हैं क्योंकि उनका ज़्यादातर फोकस अपने बालों पे होता है। यू आर राइट, एक्चुअली उनके बिल्कुल बिल्कुल सेपरेट सैलून्स होते हैं, उनकी सेपरेट प्रोडक्ट होती है। अच्छा, हम वो उस चीज़ में ज़्यादा नहीं है, उसको आप हैंडल नहीं उसको करते? हमने हम ज़्यादातर गोरों को और एशियंस को, जो हमारे अपने पाकिस्तानी हैं या इंडियंस हैं, मतलब इस किस्म के ज़्यादा। हाँ, सन बात लेते हैं ना, वो इसलिए कि वो एशियंस को देखते हैं कि दे आर वेरी अट्रैक्टिव। उन्हें ट्रेंड ये है कि वो जब हॉलीडे पे जाने ना, तो फिर इस तरह लगता है कि वो महंगे हॉलीडे पे चले गए हैं, तो अपने आप में दिखाने पे ऐसी इस तरह दे, इस जगह पे गए जिथे ऐसी प्रॉपर काले होके आ गए, सब धूप लगी है। नहीं नहीं, काले तो एक्सक्यूज मी, काले तो वो बिल्कुल नहीं होना चाहते, वो होते हैं गोल्डन ब्राउन होना चाहिए। अच्छा, पहले सबसे पहले ये बात बताएं, आपने पंजाबी बहुत अच्छी बोली है, कहां से सीखी है ये भी फैमिली की तरफ से मिली है? हाँ, ये फैमिली से मिली है मुझे। अच्छा, तो पंजाबी बोलो ना? बोल लेने जी, बोल बोलो। तो वो मतलब वो जाके सन बात लैके काला क्यों होना चाहते हैं, ते असी क्यों गोरा होना चाहते हैं, एदी की पता नहीं की प्रॉब्लम? वो ये है ना, जो नेमत आपके पास नहीं होती, एग्जैक्टली वो आपको चाहिए होती है, जो चीज आपको चेंज, हर इंसान में चेंज की एक फितरत होती है, कह लें कि वो चेंज को पसंद करता है, नहीं कॉम्प्लेक्स की भी बात नहीं है, हर बंदा चेंज को पसंद करता है। लेकिन वो ये है ना कि जो गोरे वो हमारे जो कॉम्प्लेक्शन है उनको कहते हैं कि वो बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव लगते हैं। दैट्स व्हाई एक्चुअली वो हमें कॉपी करते हैं कि वो कहते हैं कि क्योंकि गोरे रंग में इतना ज़्यादा अट्रैक्शन नहीं है, कह लें कि इतने फीचर्स आपके बहुत प्रोमिनेंट नहीं होते, तो जब आप थोड़ा सा उसको टैन करते हो, काला तो बिल्कुल कोई भी नहीं होना चाहता आई थिंक सो, तो गोरे भी काला तो नहीं होना चाहते, लेकिन आप कह सकते हैं जस्ट लाइक अवर ब्राउन कलर, गोल्डन ब्राउन, लाइक अ गोल्डन ऑरेंज कलर, समथिंग लाइक दैट, अदरवाइज काला। हाँ, ऐसा उधर उत्तर यूरोप वाल भी, यूरोप भी है, मुंडे शुंडे भी कराते हैं आजकल, तो इतने भी शुरू हो गया काम, वो टैनिंग बैंक बेंच होते हैं ना जो लाइटिंग वाले, यूवी लाइट, उसमें जाके बैठ जाते हैं, उसमें करते हैं, या फिर अगर हॉलीडेज में जाते हैं तो इन मुल्क गर्म मुल्क में चले जाते हैं, वहाँ जाकर सन बाथ लेते रहते हैं और
वहाँ जाके ब्राउन होते हैं और क्रीम्स लगाते हैं ऐसी इस किस्म की जो ताकि क्रीम ला के तो धूप लगे तो जल्दी रंग का। हाँ जी हाँ, लेकिन उनकी उनकी एक्चुअली जो वाइट स्किन होती है ना उसकी, जिस तरह हमारे एशियंस में है कि गोरे रंग को बहुत पसंद किया जाता है या बस कहते हैं कि गोरी होनी चाहिए ये वो दिस एंड दैट, इसलिए लेकिन गोरे रंग में खूबसूरती तो है लेकिन ये है कि उसमें जो स्पेशली गोरों की गोरी स्किन है, हमारी एशियन गोरी स्किन तो फिर भी बड़ी अच्छी, फिर भी बहुत अच्छी है लेकिन उनमें डिजीज निशान होते हैं और मोल्स बन जाते हैं, डिजीज बन जाती हैं जिसकी वजह से वो फिर डेस्परेटली वो फिर सन बाथ लेते हैं, टैनिंग करवाते हैं अपनी। मेरे ख्याल से ना वो भी एक ना अपने आप को ना एक पोश दिखा लुक देने की भी कोशिश करते हैं इस चक्कर में। वो जो उन्होंने दाग जो होते हैं वो कहते हैं कि टैन हो जाए तो एको जे हो जाए। यस ठीक ठीक, वो वैसे भी धूप से विटामिन डी मिलती है तो वो स्किन को जो उनको होते हैं ना डिजीजेस वगैरह उसके लिए वो बेहतर होती है। ब्रेक का वेला हो गया जी, तो इंसान किसी भी हाल खुश नहीं होता जी, गोरा काला होना चाहता है, काला गोरा होना चाहता है और जो दरमियाना है वो दरमियाना जो है वो भी गोरा होना चाहता है। हाँ ये तो है, वो भी गोरा होना चाहता है। तो ब्रेक तो चलने हैं, ब्रेक तो बाद आके मजीद गल्लां करने हैं जी, आते हैं छोटे से ब्रेक के बाद, तुसी ऐड शेड देखो। हाँ जी अगेन यू आर वॉचिंग मॉर्निंग विद रैम्बो एंड साहिबा और हमारे साथ हैं सीमी नाज और अंजुम अमीन साहब जी। अच्छा अब हमारे सेगमेंट स्टार्ट हो गए हैं तो हमारा पहला सेगमेंट जैसे कि सब आप लोग जानते हैं रेसिपी का है, हम आपको एक रेसिपी दिखाते हैं। तो इससे पहले आप तो ज़रा बताइए कि यूरोप में इंग्लैंड में किस किस्म के खाने खाए जाते हैं और क्या पाकिस्तानी फूड पसंद किया जाता है वहाँ पर, गोरे खाते हैं? ऑफ़ कोर्स अब तो बहुत ज़्यादा ट्रेंड हो गया है, बल्कि पाकिस्तानी खाने उधर काफ़ी मशहूर भी हैं लेकिन अगर आपको ऑनेस्टली बता दूँ तो वो टेस्ट नहीं है ना, तो वहाँ की सब्ज़ी में वो गर्मी और वो फ्लेवर है ना, वहाँ के फ्रूट में है ना, वहाँ के गोश्त में है, इवन सारा कुछ कच्चा ही उधर सारा कुछ कच्चा ही आता है इतने, तो पक्का पक्का मिलता है ना फल फ्रूट ਉੱਥੇ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ, ਉੱਥੇ ਕੱਚਾ ਹੀ, ਉੱਥੇ ਕੱਚਾ ਪਹੁੰਚਦਾ ਤੇ ਉੱਥੇ ਉਹ ਥੋੜਾ ਥੋੜਾ ਇਸ ਤੇ ਜਿਸ ਦੀ وجہ سے ਉਹ ਕੀ ਸਾਡੇ ਨੂੰ ਅੱਲਾ ਨੇ ਨੇਮਤਾਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਨੇ ਜੀ, ਫਿਰ ਵੀ ਅਸੀਂ ਇਸ ਸਰਜ਼ਮੀਨ ਦੀ ਕਦਰ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਹੇ, ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ। वहाँ की चीज़ें देखने में खूबसूरत है जैसे कि इंसान, लेकिन जब उनके साथ रहना शुरू करे बंदा या फल फ्रूट भी ऐसे ही हैं उधर के, बड़े खूबसूरत लेकिन अंदर कुछ नहीं है। उत्थे जेड़े फूल ने जी वो भी बड़े सोहने देखने च एडे एडे वड्डे, लेकिन खुशबू नहीं आराम है जे उन्हें जो खुशबू ना दी कोई चीज़ है तुसी नक जवार दो नहीं आएगी साडा ते इंज करके मोती आ इधरों लंघे ते बंदा इंज करदा गिर जांदा। अच्छा वहाँ पे वो जो वेजिटेबल्स वगैरह वो बहुत से कलर्स में होती हैं वहाँ, मैंने वो देखी कैप्सिकम यहाँ पे सिर्फ ग्रीन कलर में होती है, वहाँ पे ग्रीन येलो ऑरेंज पता नहीं कौन कौन सा कलर ये है ना, लंदन में ये है कि उधर सारी दुनिया की लोग रहती हैं उधर, बहुत सबसे ज्यादा मतलब ना दुनिया जो है वो मल्टी कल्चरल है बहुत ज्यादा, लंदन में तो उधर हर किस्म का फल फ्रूट आपको मिल जाएगा उसी जगह। लेकिन मदी जहाँ पर ये बात कर रही हूँ ना कि तुम वहाँ पे टेस्ट नहीं है वो नहीं है, लेकिन फिर भी वो हेल्दी जरूर है खाना। अब हम चूँकि ज़्यादा चटपटे और ज़्यादा मसालेदार खाने पसंद करते हैं और हमारे टेस्ट उस चीज़ में डेवलप हुए हुए हैं तो हम कहते हैं वो मज़ेदार नहीं है, लेकिन अगर देखा जाए टेक्निकली देखा जाए तो वो ज़्यादा हेल्दी है खाने, वो कम कुक होते हैं यहाँ का भून भून के हाइजेनिक नहीं। अब जबान का टेस्ट ले लो या आप अपने अपनी हेल्थ को देख लो, ये भी एक बात है, लेकिन आपने जो कि बात टेस्ट की थी इसलिए मैंने कहा कि वो होते टेस्टलेस हैं लेकिन हेल्दी होती हैं खाने, लेकिन टेस्टलेस इतने तो नहीं हेल्दी भी इतने बन सकते हैं असी अगर उन्होंने बनाइए ज्यादा ना पकाइए पक पाड़ के सारा कुछ साड़ देने। अच्छा वहाँ के बिजी लाइफ में से आप लोगों को जिम शिम जाने का कोई अपनी फिटनेस रखने का टाइम मिलता है? वो वैसे ही हो जाती है, वो वैसे ही हो जाती है वो काम की इतनी एक्सरसाइज होती है कि वो वैसे ही हो जाती है। चले और जो मेन थिंग है जो मैं मेरे से हर क्लाइंट पूछता है कि आपका क्या राज है क्या यू नो लाइक तो सीक्रेट क्या है, तो मैं उनको यही कहती हूँ कि डोंट टेक, अगर आप पतले वाकई होना चाहते हो तो टेक डिप्रेशन, जब आप इतना ज़्यादा प्रेशर ले लेते हो बहुत चीज़ों का तो फिर आप कितना मर्जी भी खा लो ना तो आपको वो इतना ज़्यादा लगता नहीं है। जब आप यहाँ पर रिलैक्स ऐसे नहीं, लड़कियों की भी शादियाँ होती हैं तो एक साल बाद ही वो मतलब और ज़्यादा वुमेन लगना शुरू हो जाती हैं और वो काफ़ी अपने आप को छोड़ देती हैं कि बस अब तो शादी हो गई अब क्या अपनी केयर करनी है। आई थिंक
कि मेनली तो उनको शादी के बाद केयर की जरूरत होती है ताकि खामन जरा किधर इधर उधर ना जाए, इधर उधर ना जाए, बेगम जरा ठीक रहनी चाहिए। अच्छा तो कभी आप भी पकाया कोई वो उनसे खुद ही पूछ ले इतनी टफ ड्यूटी है लोगों को नजर आती है कि वो ये वो दिस एंड दैट लेकिन काफी टफ ड्यूटी है कि पहले शॉप से आओ फिर जल्दी से आके हल्का फुल्का कुछ कुक करो बच्चों को दो और सुना है कि वहाँ पे सारा दिन जंक फूड चलता है एक टाइम आप लोग बस पका के रात को खाते हैं यू आर राइट हां तो वो फिर बाकी जो तो ना पके थे बाजार तो ही आंदा है टेक अवे हेलो प्रणाम पे टेक अवे का वहां रेस्टोरेंट से अब टेक अवे होते हैं रेस्टोरेंट में टेक अवे टेक अवे लेकिन अगर अब मेरे से पूछो कि मेरा हमारा अपना पर्सनली क्या सिस्टम है बल्कि मेरा ख्याल है कि काफी ज्यादा पाकिस्तानी फैमिलियों का ये सिस्टम है जैसे मैंने अभी शुरू में आपको कहा कि ज़रूरी नहीं होता कि आप फैमिली के साथ रहें अब मैं हम है ना हम फोर सिस्टर्स हैं उनके घर भी करीब हैं माम का भी घर करीब है उठे तो कट्ठे रह ही नहीं सकते अब फॉर एग्जांपल सॉरी मैं तुम्हारी गल इतों शुरू करना उठे तो कट्ठे रह ही नहीं सकते क्यों इतना ज्यादा घर होता है नहीं नहीं बंदे कितने कट्ठे रहें दो मियां बीवी दो बच्चे उससे ज्यादा हो जाते वो फिर फंस फंस के निकल रहे हैं यही मैं अभी बात कर रही थी मैंने कहा कि अगर इतने का ही घर में इधर पाकिस्तान में लूँ तो वो तो एकड़ों में बन जाएगा तो ये इतना सा छोटा है लेकिन अपनी अपनी आपकी वो ठीक है अच्छा सेपरेट रहने तक मजाक दे हाँ। चलो तो मैं ये गल कर रहा था कि हफ्ते में कितने दिन होते हैं आपके पास 7 days अगर आप एक एक दिन भी डिवाइड करो मतलब एक दिन अपनी एक सिस्टर के चले गए दूसरी सिस्टर के चले गए वही मिलने वाली बात होगी कि अपने अपने आप रिलेशन को डेवलप रखो यानी कि साल बाद अपनी सिस्टर की तरफ आप जा रहे हो या एक महीने बाद अपनी माम से मिल रहे हो फर्स्टली ये है कि माम और डैड को तो मैंने बिल्कुल सेपरेट कर दिया वो तो शुड बी कि जहाँ पर वो कम्फर्टेबल फील करें या जहाँ पर वो रहना चाहें आई थिंक अगर फोर सिस्टर्स हैं जिनके साथ उनकी ज़्यादा अटैचमेंट है या जो वो है वो जहाँ वो माँ बाप रहना चाहें अच्छा आपका कहना ये है कि थोड़ा मिलो और मिलते रहो और मिलते रहो ज्यादा जैसे हमारी फैमिली हो जाती है और फिर वो भी बंद यू आर जैसे हमारी फैमिली एक दिन मैं सिस्टर की तरफ चली जाती हूँ दूसरे दिन वो सिस्टर मेरी तरफ आ जाती है तो इसका मतलब मेरा काम भी बट गया और हमारी मिलना जुलना भी हो गया ठीक है वही ना थी मजबूरी मकान छोटे में रह नहीं सकते जी देखते हैं अभी आपको दिखाते हैं हम अपनी पाकिस्तानी रेसिपी रेसिपी ऑफ द डे ग्रिल फिश बनाने के अज्जा पापलेट मछली 2 अदद अजवाइन 1 चुटकी पिसी हल्दी 1 चाय का चम्मच पिसा गरम मसाला 1 चाय का चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट 1 चाय का चम्मच पिसी लाल मिर्च 2 खाने के चम्मच लीमू 1 अदद और नमक हसबे ज़ौक ग्रिल फिश बनाने की तरकीब पापलेट मछली को दोनों तरफ से काट कर बोनलेस करें अब एक मिक्सिंग बोल में अदरक लहसुन का पेस्ट पिसा गरम मसाला पिसी लाल मिर्च अजवाइन लीमू का रस पिसी हल्दी और नमक डालकर मिक्स करें अब इस मिक्सचर से मछली को मैरिनेट करें और सीखों में प्रोकर कोयलों पर ग्रिल करें ग्रिल करते हुए इन पर मैरिनेशन का मसाला और ऑयल लगाएं। ग्रिल करने के बाद उन्हें प्लेटर में निकालकर सलाद पत्ते से गार्निश करके सर्व करें जी तो आपने रेसिपी नोट कर ली होगी हमारी आज की ये रेसिपी थी अच्छा अब हमारा एक नेक्स्ट सेगमेंट है रैपिड फायर राउंड का उसमें से हम आपसे कुछ क्वेश्चंस पूछेंगे क्योंकि आपने तो देखा नहीं हमारा शो आप बाहर होते हैं तो 7 ऑप्शंस भी देंगे एंड यू हैव टू सिलेक्ट 1 ओके अच्छा जी ये ज़रा प्रोग्राम को और लाइट कर दें आपसे कुछ मज़े मज़े के सवाल पूछ रहे हैं जो आपसे कोई लिंक नहीं थोड़ा सा एक मज़ा के लिए सिर्फ किस जानवर पर सवारी करना पसंद करेंगी हाथी ऊंट या घोड़ा बल्कि ये आपसे नहीं पूछती अच्छा। ये अंजुम साहब से पूछती ठीक है घोड़ा घोड़े पे घोड़े। राइडिंग पसंद है उते करते हो नहीं लेकिन मैं करना जरूर चाहूंगा करना चाहूंगा अच्छा अच्छा जी तुहाडे ख्याल च किहड़ी चीज जिहड़ी है साडी जिंदगी दा बड़ा अहम हिस्सा बन चुकी है मोबाइल कंप्यूटर या एसी ये डिपेंड करता है कि आप कौन सी कंट्री में हैं फर्स्टली तो आई थिंक मोबाइल पाकिस्तान इज आई थिंक मोबाइल क्योंकि रह गई बात कंप्यूटर की तो इट्स आई थिंक इतना ज़्यादा इसको कॉमन नहीं होना चाहिए मोबाइल बहुत और एसी वो तो अब आपकी ज़रूरत है वो आपकी चॉइस नहीं है अच्छा फिर एसी बंद करवा दें हम
नहीं मैंने कहा वो आपकी ज़रूरत है और ज़रूरत के बगैर तो आप यू कांट लिव ना सर्वाइव नहीं कर सकते। अच्छा जी नेक्स्ट है कि अगर डेंटिस्ट ने आपका दांत निकाल दिया बड़ी तकलीफ से तो आप क्या करेंगी? सब्र करेंगी, चीख मारेंगी या डॉक्टर के साथ फाइट करेंगी? फाइट करेंगी। क्या करेंगी? मैं करवाने ही नहीं दूंगी। नहीं ऑप्शंस में से बताएं। अच्छा वो कर गया मुझे। हाँ अच्छा डॉक्टर के साथ लड़ाई करेंगी? फाइट करूंगी। अच्छा तुसी अंजम साहब मैनू यह दसो कि कहानी तो सुनी है बचपन में ना जी चंद ते कोई बुढ़ी माई बैठी है तो चरखा कटन डई है जी जी कितना अरसा हो गया। बिल्कुल तो क्या बात है जे उन्होंने कोई पैगाम भेजना चाहो तो उन्होंने की कहोगे जे अपना चरखा कतना बंद कर दे या मैनू ही सैर करा चंद दी बुला के या जो सूत्र कट्ठा हो गया बन गया इन्ने अरसे तो मैनू दे दे। आप बताइए कि अगर अच्छा मूड हो तो आप क्या करती हैं? लॉन्ग ड्राइव करती हैं, म्यूजिक सुनती हैं या कोई मजेदार सी चीज पका के खा लेती हैं? म्यूजिक सुनती हैं। अच्छा म्यूजिक में इंटरेस्ट। अच्छा दोनों को मैं पूछूंगा जी वारी वारी तस्वीर बनवानी है और मजबूरी है शर्त है कि जी तीन जानवर ने उन्होंने नाल खलो के तस्वीर बनवानी है तो कि बनवाओगे तुसी पहले दसो जी सिमी जी मगरमच्छ दे नाल रिछ दे नाल या गेंडे दे नाल? मगरमच्छ के साथ बना लोगे? पक्की गल है अगर मजबूरी है तो बना लोगे? हाँ चलो जी बुलाओ जरा मगरमच्छ। नहीं बच्चा छोटा बच्चा है भाई ये हमारा सेगमेंट है सच छोटा बच्चा है लेकिन आपने कहा मजबूरी हो तो लेकिन मजबूरी कौन सी है डिपेंड करता है ना छोटा है और उन्हें हथे फाड़ के तस्वीर बनवानी है ठीक है दांत दूं तो नहीं सलामत ये हुन अल्लाह वारिस है हुन सानू नहीं पता मंगवाइए ले आए जी चल रहे परेशान हो गए। अच्छा जी सिमी आपसे ही है अगला सवाल नहीं एना कोलो पूछिए तुसी किदे नाल बनवाओगे? गेंडा मगरमच्छ और रिच रिच चले जी बुलाए रिच मैं भी मगरमच्छ के साथ करूंगा। बच्चा क्यों डर नहीं लगेगा? ये क्या बात है क्यों वो चक चुक से खुद मगरमच्छ है असली आप बड़े बड़े मगरमच्छ है भी अच्छी गल है जी। अच्छा जी आप बताइए सिमी अगर बाजार में जाएं शॉपिंग मॉल में किसी में भी जाएं शॉपिंग कर रही हूं और आप स्लिप हो जाएं गिर जाएं तो आप क्या करती हैं? शर्मिंदा हो जाती हैं ये होता है कि बड़ा फील एम्बैरेस है सीरियस हो जाती हैं या फिर हंसने लग जाती हैं? अपने आप तो ही हंसी आने लग जाती है एक ही हो जाए डिपेंड करता है कि चोट कितनी लगी है मुझे अगर तो ज्यादा चोट लगी है तो फिर तो गुस्सा आएगा सबसे पहले। अच्छा काट चोट लगी है तो तीसरी क्या थी ऑप्शन जी खुद पे हंसेंगी या सीरियस हो जाएंगी? सीरियस ऑफ कोर्स हो जाऊंगी। सीरियस हो जाएंगी। अच्छा एक ही वजह कि बाहर दे मुल्क च तुसी ते रहंदे हो देखिया होएगा मतलब पाकिस्तान तो बाहर दी मैं गल कर एशिया तो तकरीबन एशिया च कुछ मुल्क ने जिहड़े साढ़े वर्गे ने दो तीन ने बाकी सारे जरा ठीक ने कोई गिरे बाजार दे विच किसी नूं चोट लगे तो हस पड़ते हैं असीं हस पैंदे हां उत्थे नहीं हसदे वहां बल्कि एकदम हेल्प के लिए आ जाते हैं। की वजह है कि असि क्यों हंसने हैं ते वो क्यों नहीं हंसदे कोई इधर कोई पहुंचे हो इस बात का वो ज्यादा ह्यूमन अपने आप को ज्यादा महसूस करते हैं ये भी हो सकता है मतलब इंसान के काम आना वो ज्यादा पसंद करते हैं लेकिन नहीं असि भी जदों अल्लाह ना करे जिस तरह है हुन तुसी देख लो लेकिन वो क्योंकि इतनी सीरियस बात नहीं ना होती वो बस अचानक गिर जाना शायद उस पे वो जो कर लेते और एक बाहर की बात मुझे और बहुत अच्छी लेकिन अगर देखा जाए तो गिरा तो उसके साथ सिंपथी करनी चाहिए कि जब आप बाहर पिक्चर्स वगैरह बना रहे होते हैं तो अगर आगे से कोई गुजर जाता है गलती से तो वो बहुत सॉरी करता है exactly. और यहाँ अगर आप बनवा रहे हो तो वो जान के गुजर जाते हैं ये भी और जो हादसा होता है ना इंजा इन्होंने हादसा होया असी आ रहे सन सऊदीया तो वापस तो एयरपोर्ट के उत्ते इन्होंने देखिया घड़ियाँ लगिया सन शोकेस के बीच तो ये शीशा है ना ये नहीं नहीं कुछ भी नहीं सर शीशा शूशा नहीं शोकेस लगी है इंज करके और बिल्कुल क्लीयर नज़र आ रही है कि सामने पई है तो कहती ये वाली घड़ी कैसी है ये वाली कैसी है मैं कह कौन सी वाली तो नज़दीक हो गए ना अगे जान लगे ने
ਇੱਥੇ ਸ਼ੀਸ਼ਾ ਸੀ ਜਿਹੜਾ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆ ਰਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਸ਼ੀਸ਼ਾ ਐਂਜ ਕੀਤਾ ਇਹ ਡਮ ਉੱਥੇ ਐਂਜ ਕਰਕੇ ਕਿ ਉੱਥੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੱਸਿਆ ਅਸੀਂ ਆਪ ਹੱਸਦੇ ਰਹੇ ਹਮ ਖੁਦ ਹੀ ਹੱਸ ਰਹੇ ਸੀ ਕੋਈ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੱਸਿਆ ਉਹ ਸ਼ੀਸ਼ਾ ਇੰਨਾ ਸਾਫ਼ ਸੀ ਹਾਂ ਲੇਕਿਨ ਅਗਰ ਉਸਕੋ ਜ਼ਿਆਦਾ ਚੋਟ ਲੱਗ ਜਾਂਦੀ ਤਾਂ ਫਿਰ ਆਪਕੀਆਂ ਅੱਖੀਆਂ ਨਿਕਲ ਉਹ ਸ਼ੀਸ਼ਾ ਸੀ ਉਹ ਸ਼ੀਸ਼ਾ ਸੀ ਐਂਜ ਠੀਕ ਹੈ ਉਹ ਚੀਜ਼ ਇੱਥੇ ਪਈ ਸੀ ਪਰ ਇੰਨਾ ਉਹ ਕ੍ਰਿਸਟਲ ਕਲੀਅਰ ਸੀ ਕਿ ਬਿਲਕੁਲ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਈ ਔਰ ਇੰਜ ਬੜੇ ਫਲੋ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੰਦਾ ਜਾਏ ਤੇ ਕਿੰਨੇ ਜ਼ੋਰ ਦੀ ਲੱਗਦੀ ਅੱਛੀ ਵਾਲੀ ਟੱਕਰ ਲੱਗੇ ਡਾਊਨ ਨਹੀਂ ਉਧਰ ਅਕਸਰ ਐਸੇ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਉਧਰ ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਡਬਲ ਗਲੇਜ਼ ਹੋਤੀ ਹੈ ਹਾਂ ਜੋ ਸ਼ੌਪਸ ਕੇ ਵੀ ਹੋਤੇ ਹੈ ਔਰ ਅਗਰ ਆਪ ਕਿਸੀ ਅੰਡਰਗਰਾਊਂਡ ਮੇ ਜਾਓ ਅਕਸਰ ਜਗ੍ਹਾ ਪਰ ਬਲਕਿ ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਜਗ੍ਹਾ ਪਰ ਹੀ ਵੋ ਹੋਤੀ ਹੈ ਤੋ ਇਹ ਵਾਕਿਆ ਤੋ ਅਕਸਰ ਉਧਰ ਹੋ ਜਾਤਾ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਹੱਸਣਾ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਏ ਖੈਰਾ ਨਹੀਂ ਵੇ ਅੱਛਾ ਜੀ ਆਪ ਕਿਸੀ ਕੀ ਪਰਸਨੈਲਿਟੀ ਮੇ ਸਭ ਜ਼ਿਆਦਾ ਚੀਜ਼ ਕਿਸ ਪੇ ਆਪ ਫੋਕਸ ਕਰਤੀ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਏ ਹੇਅਰ ਸਟਾਈਲ ਮੇਕਅਪ ਜਾਂ ਡਰੈਸ ਇੱਕ ਦੱਸਣੀ ਹੈ ਇੱਕ ਬਤਾਨੀ ਹੈ ਹੇਅਰ ਸਟਾਈਲ ਆਂਖੇ ਬਣਾਈ ਹੋਈ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਹੈ ਸਭ ਕੀ ਪਿਆਰੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਮੇਕਅਪ ਹੀ ਹੋਗਾ ਤਾਂ ਅੱਛੀ ਲੱਗੇਗੀ ਪਹਿਲੀ ਨਜ਼ਰ ਬੰਦਾ ਬਾਲਾਂ ਤੇ ਮਾਰਦਾ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ ਨਹੀਂ ਉਹ ਇਸ ਲਈ ਕਿ ਉਹ ਆਪਕਾ ਇੱਕ ਬੈਲੈਂਸ ਬਣ ਜਾਤਾ ਅਗਰ ਆਪ ਯੂੰ ਕਰਕੇ ਟੇੜੇ ਮੇੜੇ ਬਾਲ ਹੋ ਰਹੇ ਹੈ ਜੋ ਹੋ ਰਹੇ ਹੈ ਤਾਂ ਆਪਕੀ ਸ਼ਕਲ ਜੋ ਈਵਨ ਹੈ ਉਹ ਵੀ ਟੇੜੀ ਮੇੜੀ ਲੱਗਣੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਐਗਜ਼ੈਕਟਲੀ ਤੇ ਫੈਸ਼ਨ ਹੀ ਇੰਜ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਸਿਰ ਚ ਪਟਾਖਾ ਵਜਿਆ ਹੈ ਮੈਂ ਤਾਂ ਕੱਪੜੇ ਕਿਧਰ ਨਜ਼ਰੀ ਦੇਖੂੰਗਾ ਸਾਡੀ ਤੁਸੀਂ ਪਹਿਲੇ ਕੱਪੜੇ ਦੇਖੋ ਕਿਉਂਕਿ ਮੇਰਾ ਪ੍ਰੋਫੈਸ਼ਨ ਉਸ ਤਰਫ ਹੈਗਾ ਮੇਰੀ ਨਜ਼ਰ ਉਸ ਤਰਫ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਉਸਨੇ ਬਾਤ ਕੀ ਹੈ ਪਰਸਨੈਲਿਟੀ ਕੀ ਇਹ ਪਸੰਦ ਕੀ ਨਹੀਂ ਬਾਤ ਮੈਂ ਆਪਕੀ ਪਸੰਦ ਹੈ ਨਾ ਆਪ ਕਿਸੇ ਕੇ ਅੰਦਰ ਪਰਸਨੈਲਿਟੀ ਮੇ ਬਾਤ ਦੇਖਣਾ ਚਾਹੇਗੀ ਉਹ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਡਰੈਸ ਦੇਖਣਾ ਚਾਹਣਗੇ ਤਾਂ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਕਿ ਉਸਨੇ ਇਧਰ ਟੇੜੀ ਮੇੜੀ ਛੁੱਟੀਆਂ ਕੀ ਹੋਈ ਹੈ ਕੋਈ ਫਰਕ ਨਹੀਂ ਪੜਦਾ ਅੱਛਾ ਆਪਣੀ ਆਪਣੀ ਪਸੰਦ ਹੈ ਆਪਣੀ ਪਸੰਦ ਹੈ ਨਹੀਂ ਇਹ ਅੱਛਾ ਅੱਛਾ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਦੱਸੋ ਆਖਰੀ ਸਵਾਲ ਹੈ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਨਾਬ ਇੱਕੋ ਆਪਸ਼ਨ ਦਿੱਤਾ ਜਾਏ ਜਾਂ ਤੇ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਸਿਰਫ ਯੂਕੇ 'ਚ ਰਹਿਣਾ ਜਾਂ ਸਿਰਫ ਪਾਕਿਸਤਾਨ 'ਚ ਆਉਣਾ ਜਾਣਾ ਕਿਧਰ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਕੀ ਕਰੋਗੇ ਕਿਹੜਾ ਮੁਲਕ ਸਿਲੈਕਟ ਕਰੋਗੇ ਕਿਉਂਕਿ ਮੁਝੇ ਆ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ ਫਿਰ ਪਰਸਨਲੀ ਮੈਨੇ ਇਧਰ ਵੀ ਬਹੁਤ ਟਾਈਮ ਸਪੈਂਡ ਕੀਤਾ ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਉਧਰ ਹੀ ਪੈਦਾ ਹੋ ਗਈ ਜਾਂ ਮੈਂ ਉਧਰ ਹੀ ਸਾਰਿਆ ਹੋ ਗਈ ਮੈਂ ਐਕਚੁਅਲੀ ਤਾਂ ਮੈਨੇ ਆਪਣੀ ਗ੍ਰੈਜੂਏਸ਼ਨ ਤੋਂ ਇਸੀ ਕੰਟਰੀ ਮੇ ਕੀ ਹੈ ਬੇਸ਼ੱਕ ਉਹ ਕਾਫੀ ਬੰਦ ਮਾਹੌਲ ਮੇ ਕੀ ਕਿ ਮੁਝੇ ਇਤਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਹੀਂ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇਤਨਾ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਲੇਕਿਨ ਜੋ ਆਪਣੀ ਹੋਸ਼ ਸੰਭਾਲਾ ਜਾਂ ਜੋ ਆਪਣੀ ਥਿੰਗਸ ਕੋ ਦੇਖਾ ਤਾਂ ਉਹ ਮੈਨੇ ਚੂੰਕਿ ਵਹਾਂ ਕੀ ਹੈ ਵਹਾਂ ਪਰ ਬਿਜ਼ਨਸ ਕੀਆ ਵਹਾਂ ਪਰ ਸ਼ਾਦੀ ਹੋਈ ਵਹਾਂ ਪਰ ਹੀ ਸਾਰੀ ਫੈਮਿਲੀ ਹੈ ਔਰ ਵਹਾਂ ਪਰ ਹੀ ਚੂੰਕਿ ਸਾਰਾ ਡੀਲ ਕੀਆ ਜਿਸ ਕੋ ਕਹਿਤੇ ਹੈ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਕੋ ਡੀਲ ਕੀਆ ਤੋ ਆਫਕੋਰਸ ਆਈ ਵਿਲ ਪ੍ਰੈਫਰ ਟੂ ਲਿਵ ਓਵਰ ਦੇਅਰ ਉੱਥੇ ਹੀ ਰਹੋ ਉੱਧਰ ਹੀ ਰਹੋ ਤੁਸੀਂ ਅੰਜਮ ਭਾਈ ਵੈਸੇ ਤਾਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਹੈ ਇਸ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਸ਼ੱਕ ਨਹੀਂ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਵੀ ਕਿ ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡੀ ਇੱਕ ਉੱਥੇ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਆਪਣੀ ਅੱਛੀ ਬਣ ਗਈ ਹੈ ਆਪਣੇ ਲੋਕ ਆਪਣੇ ਇਕੱਠੇ ਕੇ ਕਾਫੀ ਹੋ ਗਏ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਥੋੜਾ ਸਾਰਾ ਫਿਰ ਵੀ ਰਿਲੀਫ ਮਿਲ ਜਾਂਦਾ ਸਾਨੂੰ ਈਵਨ ਕਿ ਵਹਾਂ ਪਰ ਮਸਜਿਦ ਮੋਸਕ ਹੈ ਆਪਣੇ ਏਸ਼ੀਅਨ ਨਜ਼ਰ ਆਦੇ ਅਬ ਮੁਝੇ ਅਗਰ ਆਪ ਇਹ ਆਪਸ਼ਨ ਦੇਤੇ ਨਾ ਕਿ ਤੁਮ ਬੈਲਜੀਅਮ ਮੇ ਰਹਿਣਾ ਪਸੰਦ ਕਰੋਗੇ ਜਾਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਮੇ ਤੋ ਮੈਂ ਕਹੂੰਗੀ ਜਲਦੀ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਮੁਝੇ ਲੈ ਕੇ ਜਾਓ ਇਸ ਲਈ ਕਿ ਬੈਲਜੀਅਮ ਮੇ ਵੋ ਹਮਾਰਾ ਮਾਹੌਲ ਨਹੀਂ ਹੈ ਨਾ ਹਮਾਰੇ ਏਸ਼ੀਅਨਸ ਹੈ ਨਾ ਵਹਾਂ ਪਰ ਕੋਈ ਬੇਸ਼ੱਕ ਉਧਰ ਬਹੁਤ ਅਰਬੀ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਸਟਿਲ ਦੇ ਆਰ ਨਾਟ ਲਾਈਕ ਅਸ ਅੱਛਾ ਹਮ ਲੰਡਨ ਗਏ ਤਾਂ ਵਹਾਂ ਪੇ ਤਾਂ ਗੋਰੇ ਕਹੀਂ ਕਹੀਂ ਹਮ ਨਜ਼ਰ ਆਤੇ ਹੈ ਬੜੀ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਸੇ ਢੂੰਢਨੇ ਪੜਦੇ ਹੈ ਸਾਰੇ ਏਸ਼ੀਅਨ ਹੀ ਹੋਤੇ ਹੈ ਹਾਂ ਵਹਾਂ ਪਰ ਏਸ਼ੀਅਨ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਬਿਕੋਜ਼ ਆਫ ਦੈਟ ਕਿ ਆਈ ਪ੍ਰੈਫਰ ਟੂ ਲਿਵ ਓਵਰ ਦੇਅਰ ਚਲੋ ਜੀ ਅੱਛਾ ਜੀ ਅਬ ਹਮਾਰਾ ਲਾਸਟ ਸੈਗਮੈਂਟ ਹੈ ਇੱਕ ਐਕਟ ਆਫ ਦ ਡੇ ਕਾ ਚਲੋ ਇਨਸੇ ਕੀ ਐਕਟ ਕਰਾਏਗੇ ਇਹ ਅਭੀ ਦੇਖਤੇ ਹੈ ਐਕਟ ਆਫ ਦ ਡੇ ਜੀ ਐਕਟ ਆਫ ਦ ਡੇ ਕੀ ਹੋਏਗਾ ਇਹ ਕੀ ਕਰਨਗੇ ਇਹ ਤਾਂ ਬਿਜ਼ਨਸਮੈਨ ਹੈ ਮੈਂ ਬਿਜ਼ਨਸ ਡੀਲ ਕਰ ਲੈ ਯਹਾਂ ਪੇ ਕੋਈ ਲੇਕਿਨ ਇੱਕ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਮਾਡਲਿੰਗ ਵੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਹੈ ਕੋਈ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਸਟਾਈਲ ਮਾਡਲ ਲੱਗਦੀ ਹੈ ਹਾਂ ਮਾਡਲ ਮਾਡਲ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਹੈ ਉਹ ਵਿੱਚੋਂ ਹਲਕੇ ਜੇ ਹਲਕੇ ਜੇ ਹੈ ਨਾ ਕੋਈ ਕੰਮ ਮੈਂ ਦੇਖਿਆ ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਚਲੋ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਹੁਣ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਕੈਟ ਵਾਕ ਤੇ ਨਹੀਂ ਕਰਾਵਾਂਗੇ ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਮੈਂ ਐਜ਼ ਅ ਪ੍ਰੋਫੈਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਕਾਲਜ ਮੇ ਕੀਤੀ ਉਹ ਅਸੀਂ ਪੁੱਛਾਂਗੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਫਿਲਹਾਲ ਐਕਟ ਆਫ ਦਾ ਡੇ ਨਹੀਂ ਤੇ ਅਸੀਂ ਭੁੱਲ ਜਾਵਾਂਗੇ ਅੱਛਾ ਇੱਕ ਐਕਟ ਹਮ ਬਤਾਤੇ ਹੈ ਕਿ ਆਪ ਫ੍ਰੈਂਚ ਵੀ ਜਾਣਤੇ ਹੈ ਡੱਚ ਵੀ ਜਾਣਤੇ ਹੈ ਔਰ ਉਰਦੂ ਪੰਜਾਬੀ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਸਾਰੀ ਜ਼ਬਾਨੇ ਜਾਣਤੇ ਹੈ ਤਾਂ ਉਸ ਮੇ ਜ਼ਰਾ ਆਪ ਪ੍ਰਪੋਜ਼ ਕਰੇਂ ਸੀਮੀ ਕੋ ਕਿਆ ਪ੍ਰਪੋਜ਼ ਕਰਾਂ ਮੈਰਿਜ ਕੇ ਲਈ ਮੈਰਿਜ ਕੇ ਲਈ ਹਾਂ ਅੱਛਾ
ਕਿਉਂ ਐਡੀ ਸੋਚਣ ਵਾਲੀ ਐਡੀ ਸੋਚਣ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਰਿਜ ਮੈਂ ਤਾਂ ਕਰ ਚੁੱਕਿਆ ਆਲਰੇਡੀ ਹੁਣ ਕਿ ਮੈਂ ਕੀ ਸੋਚਾਂ ਇਸ ਦੇ ਬਾਰੇ ਸਮਝੋ ਕਿ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਔਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਗਰ ਗੌਰ ਨਾਲ ਵੇਖੋ ਨਾ ਤਾਂ ਲੱਗਦਾ ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਸ਼ਾਦੀਸ਼ੁਦਾ ਹੋ ਅੱਛਾ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਮੁੰਡੇ ਖੁੰਡੇ ਹੋ ਨਹੀਂ ਛੋਟੇ ਜਿਹੇ ਆ ਵੀ ਹਲੇ ਐ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਔਰ ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਿਤਨੇ ਬੱਚੇ ਨੇ ਜੀ ਦੋ ਬੇਟੀ ਦੋ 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 ਹੀ ਅੱਛੇ ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾ ਬੱਚੇ ਦੋ ਹੀ ਅੱਛੇ ਔਰ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਤੁਸੀਂ ਅੱਛਾ ਭੁੱਲ ਜਾਓ ਬੱਚੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸ਼ਾਦੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਅੱਛਾ ਪਹਿਲੇ ਪੰਜਾਬੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਾਂ ਫਿਰ ਹਾਂ ਪੰਜਾਬੀ 'ਚ ਕਹੋ ਉਰਦੂ 'ਚ ਕਹੋ ਔਰ ਆਪਣੀ ਜ਼ਬਾਨ 'ਚ ਕਹੋ ਡੱਚ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਹਾਂਗਾ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਪਿਆਰ ਕਰਦਾ ਮੈਨੂੰ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਸ਼ਾਦੀ ਕਰੇਗੀ ਪੰਜਾਬੀ 'ਚ ਜਾਂ ਪੰਜਾਬੀ 'ਚ ਚਲੋ ਵਾਹ ਜੀ ਵਾਹ ਹਾਂ ਮੇਰੀ ਸੋਹਣੀ ਹੈ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰ ਕਰਦਾ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਸ਼ਾਦੀ ਕਰੇਗੀ ਅੱਗੋਂ ਕੀ ਕਹੋਗੇ ਹਸੋ ਨਹੀਂ ਸੀਰੀਅਸ ਐਕਸ਼ਨ ਆਪਕਾ ਵੀ ਐਕਟ ਹੈ ਆਪ ਕੀ ਆਗੇ ਸੇ ਜਵਾਬ ਆਪ ਕੀ ਜਵਾਬ ਦੇਂਗੇ ਮੈਂ ਮਰ ਕੇ ਵੀ ਦੁਬਾਰਾ ਸ਼ਾਦੀ ਨਹੀਂ ਕਰੂੰਗਾ ਮਰ ਕੇ ਦੁਬਾਰਾ ਕਿਉਂ ਵਜਾ ਸ਼ਾਦੀ ਹੋ ਜੀ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਜਦ ਸ਼ਾਦੀ ਕੋ 10 11 ਸਾਲ ਹੋ ਜਾਏ ਤਬ ਇਹੀ ਜਵਾਬ ਹੋ ਪਹਿਲਾਂ ਨਹੀਂ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਅੱਛਾ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ 10 ਸਾਲ ਵੀ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਕੀ ਮਤਲਬ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਛਿੱਲੇ 'ਚ ਸ਼ਾਦੀ ਕਰ ਲਈ ਸੀ ਛਿੱਲਾ ਸਮਝਦੇ ਹੋ ਕਿ ਮਤਲਬ ਬਿਲਕੁਲ ਜਦੋਂ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਸੀ ਉਦੋਂ ਹੀ ਵਿਆਹ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ ਅੱਛਾ ਜੀ ਨੈਕਸਟ ਪੇ ਆ ਜਾਏ ਆਪ ਜ਼ਰਾ ਨੈਕਸਟ ਪੇ ਉਰਦੂ ਪੇ ਆ ਜਾਏ ਉਰਦੂ 'ਚ ਅੱਛਾ ਉਰਦੂ ਮੈਂ ਥੋੜਾ ਮੁਸ਼ਕਲ ਹੈ ਮੇਰੇ ਲਈ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਆਪ ਐਸੇ ਕਰੇ ਨਾ ਗਾਲਿਬ ਕੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਜ਼ਰਾ ਹਜ਼ੂਰ ਅਜੀ ਸੁਣੀਏ ਉਹ ਮੁਝੇ ਨਹੀਂ ਆਤੀ ਹੈ ਚਲੋ ਅੱਛਾ ਹਾਂਜੀ ਕੀ ਆਪ ਮੇਸੇ ਮੈਂ ਆਪਸੇ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰ ਕਰਤਾ ਹੂੰ ਮੇਸੇ ਸ਼ਾਦੀ ਕਰੇਂਗੀ ਆਪ ਲੱਗਦਾ ਮਾਬੇਲ ਕਾ ਮਤਲਬ ਮੇਰੀ ਸੋਹਣੀ ਹੈ ਅੱਛਾ ਮੇਰੀ ਸੋਹਣੀ ਹੈ ਔਰ ਜਤੈਮ ਮੈਂ ਤੁਮਸੇ ਪਿਆਰ ਕਰਤਾ ਹੂੰ ਜਤੈਮ ਜਤੈਮ ਯਤੀਮ ਨੂੰ ਜਤੈਮ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਹਾਂ ਯਤੀਮ ਨੂੰ ਜਤੈਮ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹਾਂ ਯਤੀਮ ਜਤੈਮ ਅੱਛਾ ਅੱਛਾ ਮਾਗੀਮਾ ਮੁਸੇ ਸ਼ਾਦੀ ਕਰੋ ਮਾਗੀਮਾ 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 ਯਤੈਮ ਮਾਗੀਮਾ ਤੇ ਬੰਦ ਇਹ ਤਾਂ ਸਿੱਖ ਸਕਦਾ ਬੰਦਾ ਆਸਾਨ ਹੈ ਅੱਛਾ ਵੈਸੇ ਆਈ ਲਵ ਯੂ ਕੋ ਕੀ ਕਹਤੇ ਹੈ ਜਤੈਮ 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 ਬੜਾ ਛੋਟਾ ਹੈ ਜਤੈਮ ਅੱਛਾ ਜੀ ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ ਹਮਾਰਾ ਐਕਟ ਆਫ ਦ ਡੇ ਵਾਹ ਜੀ ਵਾਹ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਦੇਖੋ ਐਕਟਰ ਨਹੀਂ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਤਨਾ ਅੱਛਾ ਕੀਤਾ ਫਿਰ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਕੀਤਾ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਆਰਟਿਸਟਿਕ ਜਰਾਸੀਮ ਪਾਏ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਪਾਏ ਜਾਂਦੇ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀਤੀ ਹੈ ਮਾਡਲਿੰਗ ਆ ਕੇ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿਉਂਕਿ ਵੇਲਾ ਹੋ ਗਿਆ ਇੱਕ ਬ੍ਰੇਕ ਦਾ ਲਵੋ ਇੱਕ ਬ੍ਰੇਕ ਬ੍ਰੇਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆ ਕੇ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਜੀ ਸੁਮੈਰਾ ਜੀ ਨੇ ਮਾਡਲਿੰਗ ਵੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿਉਂ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿਹਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕਦੋਂ ਕੀਤੀ ਹੈ ਜੀ ਅੱਛਾ ਜੀ ਆਪ ਹੀ ਜਾਏਂਗੇ ਬ੍ਰੇਕ ਪੇ ਜ਼ਰਾ ਫ੍ਰੈਂਚ ਲੈਂਗੁਏਜ ਮੇਂ ਆਪ ਕਹੇ ਕਿ ਹਮ ਆਤੇ ਹੈ ਛੋਟੇ ਸੇ ਬ੍ਰੇਕ ਕੇ ਬਾਅਦ ਇਧਰ ਵੇਖ ਕੇ ਕਹਿਣਾ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਹੈ ਜੀ ਆਇਆਂ ਨੇ ਜੀ ਮੋਰਨਿੰਗ ਵਿਦ ਰੈਂਬੋ ਐਂਡ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਨੇ ਜੀ ਸਾਡੇ ਆਪਣੇ ਤੇ ਸਾਡੇ ਪਰਦੇਸੀ ਵੀ ਕਿਉਂਕਿ ਬਾਹਰ ਜਾ ਕੇ ਰਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਆਪਣੇ ਪਰਦੇਸੀ ਨਾਜ਼ ਔਰ ਅੰਜੁਮ ਅਮੀਨ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਅਭੀ ਅਭੀ ਫ੍ਰੈਂਚ ਮੇਂ ਬ੍ਰੇਕ ਲਿਆ ਔਰ ਹਮ ਹੱਸਤੇ ਰਹੇ ਹਾਂ ਬੜਾ ਮਜ਼ਾ ਆਇਆ ਆਖਰ ਤੇ ਆਪਣਾ ਟੀਵੀ ਆਪਣਾ ਟੀਵੀ ਆਪਣਾ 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 ਪਹਿਲੇ ਥੋੜਾ ਸਾ ਬਤਾਈਏ ਕਿ ਜੈਸੇ ਕਿ ਆਪ ਹੇਅਰ ਕੱਟ ਕਰਤੀ ਹੈ ਕਿਆ ਕੌਨ ਸੇ ਫੇਸ ਪੇ ਕੈਸਾ ਹੇਅਰ ਕੱਟ ਸੂਟ ਕਰਤਾ ਔਰ ਕਿਤਨੇ ਟਾਈਪ ਕੇ ਫੇਸਿਸ ਹੋਤੇ ਹੈ ਜਿਨ ਪੇ ਡਿਫਰੈਂਟ ਹੇਅਰ ਕੱਟਸ ਹੋਤੇ ਹੈ ਐਕਚੁਲੀ ਹੇਅਰ ਕੱਟ ਜੋ ਹੈ ਵੋ ਹੋਤਾ ਹੀ ਫੇਸ ਕੱਟ ਕੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਹੈ ਤਬੀ ਅੱਛਾ ਲੱਗਤਾ ਹੈ
कितने टाइप के फेस होते हैं जैसे मतलब फेस से कट लगे हुए नहीं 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 फेस से कट लगे हुए वो वाला कट की बात नहीं मैं कह रही हूं मैं फेस कट की बात कर रही हूं जैसे बेसिकली थ्री टाइप के फेसेस होते हैं नंबर 1 जैसे लॉन्ग फेस राउंड फेस ओवल फेस अच्छा ओवल की ओवल ओवल अच्छा लाइक एग मैं क्या कहते व्हिच इज द बेस्ट और लाइक आइडियल को तो वही ओवल फेस ही कहती है तो उसके मुताबिक नहीं लंबे नु नहीं ज्यादा आइडियल कहते नहीं लॉन्ग अदर इटालियन फेस जेड़े साडे ने लंबे लंबे नहीं आप दोनों के ही ओवल फेस हैं व्हिच इज द आइडियल एनीवे अच्छा हमारे बताएं मुझे कैसा हेयर कट सूट करेगा पहले मेरे से स्टार्ट करें पता क्या सबसे पहले फेस ही देखा जाता है लेकिन उसके साथ हमें बालों की कंडीशन को भी देखना पड़ता है कि आपके बाल किस टाइप के हैं लाइट हैं कर्ली हैं या आपके मतलब किस वॉल्यूम के हैं बाल उसके मुताबिक फिर हम हेयर स्टाइल बनाते हैं अच्छा जो टॉल लेडीज होती हैं उनके लिए क्या लंबे बाल होने लंबे बाल ज़्यादा होने ज़रूरी हैं और स्पेशली अगर आपके बाल कर्ली हैं तो तब भी अगर आप उनको लॉन्ग रखें तो ज़्यादा बेहतर है ये मैं बात कर रही हूँ एशियन एशियन वुमेंस के रेफरेंस से अदरवाइज तो गोरियाँ तो कर्ली बालों को भी शॉर्ट करके तो फील कंफर्टेबल करती हैं लेकिन मैं टॉकिंग अबाउट एशियन वुमेंस जी हाँ अच्छा इधर तो मैंने कोई लतीफ़ा याद है कि खातून गई है ब्यूटी पार्लर तो जाके बह गई है तो जदों बंदे ने वेख्या तो वो सिर पर तीन बाल कहंदा जी क्या करना उन्होंने कहा जी गुत कर दे उन्हें तीन बालों फाड़ के आराम नाल गुत करन लगे तो एक टुट गया तो दो रह गए ने उन्हें कहा एक्सक्यूज मी है एक बाल टुट गया कहंदी ओ हो ये क्या किया तुमने अब क्या करूँ कहंदी जी अच्छा फिर जूड़ा बना दे वो जूड़ा बनाने लगे एक बाल होर टुट गया उन्हें कहा जी मैं माफ़ी चाहना बाल बड़े कमजोर ने यह भी टुट गया तो हूँ एक रह गया की करा कहती है चल छड़ दे अज खुले ही रहन दे निकल गई छंडा मार दी एक बार अच्छा की समझते हो कि उत्थे ते इत्थे ते माहौल च तुहानू पता फर्क इत्थे मिट्टी बड़ी धूल कट्टा मोटरसाइकिल स्कूटर धूएं तो इत्थे ज़्यादा जरूरत है फेस ट्रीटमेंट की कि उत्थे ज़्यादा जरूरत है भाई देखो फेस तो उधर भी वही हैं यहाँ पर भी वही हैं तो मतलब अगर आपको ये नहीं है कि ये उसमें बनावट आती है उसमें आपकी केयर भी आती है तो केयर तो आपको यहाँ पर भी ज़्यादा बल्कि करनी चाहिए एज़ कम्पेयर टू वहाँ के तो क्योंकि यहाँ पे फेशियल्स वगैरह आपको वंस इन अ मंथ लेना पड़ता है ऑफकोर्स बिल्कुल बहुत इंपॉर्टेंट है लेकिन उसमें एज इफेक्ट आ जाता है कि अगर आपकी फॉर एग्जांपल 25 से जब अबव होती है ना एज तो तब आपको डेफिनेटली मिनिमम क्लेंज और टोनर से स्टार्ट कर लेना चाहिए और स्पेशली इन दिस कंट्री में क्योंकि वो डीप क्लेंजिंग होती है आपकी प्रॉपरली इन साइड से डस्ट को आपकी निकालती है अपनी स्किन को बिल्कुल फ्रेश रखना चाहिए जी और पंजी तो बाद बिल्कुल बकायदा सफाई करानी चाहिए बिल्कुल सिर्फ साबुन और मुंह धोना साबुन तो बल्कि यूज ही नहीं करना चाहिए साबुन तो यूज ही नहीं करना चाहिए साबुन से तो और भी आपके फेस पे पैचेस पड़ जाते हैं मिट्टी यूज करनी नहीं नहीं फेस की बात कर रही हूं ओनली जिस्म पे आप बेशक लगाएं तो मुंह पे की लाना है मुंह पे फेस वॉश यूज करें फेस वॉश वो भी साबुन नहीं होता वो साबुन नहीं होता लेकिन उसके अंदर वो आपकी जो इंग्रेडिएंट्स हैं वो चेंज होंगे ना वो हां चलो जी अच्छा जेना अपने ओदा से अच्छा तुसी आ दसो अपना अंजुम साहब के जी जी जो बिजनेस कर रहे होते तुसी उथे करदे हो इधर करदे ने ते किवें मतलब तुसी लंदन आंदे हो या ए उत्थे तुहाडे कोल आंदे ने मिलन वास्ते किन्ने अरसा अलग अलग रहंदे हो आपस में एक दूसरे को कैसे टाइम दे पाते हैं मैनेज कैसे करते हैं अलग अलग काम कर रहे हैं बस मैं ऑलमोस्ट वीकेंड्स को अपने बिजनेस को डील करता हूं अच्छा दो दिन ले जाते हो हां बस माशाल्लाह अच्छा नाज आगे बताइए कि आपके क्योंकि टाइम भी थोड़ा सा कम रह गया है प्रोग्राम का तो फ्यूचर प्लान्स क्या हैं आगे मजीद क्या करना चाहती हैं सिर्फ सैलून ही चलाना चाहती हैं या कुछ और भी प्लान मतलब 18 तो 28 करने हैं 800 करने की करना है नहीं पार्लर अब मैं काफ़ी आई थिंक इज इनफ लेकिन मैं अपने क्योंकि मेरा फील्ड मेरा इंटरेस्ट जो है वो गारमेंट्स की तरफ भी बहुत ज़्यादा है तो वो क्योंकि ऑलरेडी वो भी इन दिस फील्ड में बट वो तो इंडिया है वो तो इंग्लिश करते हैं ना तो मैं अपने एशियन क्लोथ्स की तरफ काफ़ी इंटरेस्टेड हूँ तो मैं इन फ्यूचर में अपनी बुटीक खोलना चाहूँगी वहाँ पर भी ठीक है वेरी गुड क्योंकि पता है आप कहेंगे कि पाकिस्तान में क्यों नहीं तो एक्चुअली ज़ाहिर है जब तक आप ख़ुद वहाँ पे मौजूद नहीं होते ना तब तक और ख़ुद उस चीज़ में आप माहिर नहीं होते तो आप सक्सेस नहीं हासिल कर सकते मेरा भी दिल चाहेगा मैं भी चाहूँगी कि मेरा पाकिस्तान में भी पार्लर भी हो बुटीक भी हो पर मुझे पता है कि आई कॉन्ट मैनेज इट और दूसरों पर कभी आप डिपेंड नहीं कर सकते 100% लेकिन एक बात है आपको शॉपिंग यहीं से करनी पड़ेगी शॉपिंग तो ऑफकोर्स तभी तो मैंने बात किया कि अगर मैंने एशिया इंग्लिश करनी हो तो फिर मैं तो पेरिस और इटली और न्यूयॉर्क जाऊँ
तो वहाँ मैं इधर पाकिस्तान से क्यों करना चाहूँगी? थोड़ा जहा पाकिस्तान उ भी लै जावे ना अभी थोड़ा जहा जरूरी है। अच्छा तो यदा मतलब है कि तुम अगर कपड़े का उत्तर शुरू करोगे काम तो थानू इधर आना पेगा मेकअप का थोड़ा सा एक हमारी लेडीज को टिप्स देकर जाएं कि किस टाइप का मेकअप होना चाहिए अगर कोई हेल्दी फेस है या कोई पतला फेस है तो उस पर किस टाइप का? पता क्या, मेकअप में मैं बिल्कुल ये कहना चाहूँगी कि सबसे पहली बात तो ये है कि अल्लाह ताला की बनाई हुई शक्लें हैं वो सारी खूबसूरत हैं, बस उसको आपको थोड़ा सा मैनेज करना होता है या उसको थोड़ा सा आप इन्हांस कर सकते हो। इसका ये मतलब नहीं है कि आप इतना ज़्यादा मेकअप कर लो कि लोग तस्वीर देख के या आपको देख के कहें ओ तुम तो ये लग ही नहीं रही। सबसे बड़ी तो ये बात है। और जो मेकअप में मेकअप तभी अच्छा होता है जब आप उसमें अपनी स्किन की केयर करते हो, और स्किन की केयर तभी हो सकती है जब आप थोड़ी सी अपनी टेंशन को, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आप अगर टेंस में हैं या आप नींद पूरी नहीं ले रहे हैं या आपकी फूड एक्टिविटी अच्छी नहीं है तो आपकी स्किन जो है वो बहुत जल्दी ब्रेकअप हो जाती है, और अगर स्किन अच्छी नहीं है तो आपका मेकअप कभी अच्छा नहीं हो सकता। अच्छा, तो इसलिए मेकअप अच्छे के लिए स्किन बहुत इंपॉर्टेंट है, आपकी स्किन का अच्छा होना, मुंह साफ रखो ज्यादा, बस उसमें आपकी केयर होती है, फेशियल्स करवाएं। और सबसे बड़ी बात है कि स्किन को सही रखने के लिए टेंशन से दूर रहना चाहिए, बस वो बंदा रह नहीं सकता, ये हो नहीं सकता, ये नहीं हो सकता। तुसी कहोगे जी कपड़े अच्छे लगन लई तुसी अपने बॉडी मॉडल फिट रखो, फिट रखो, ये भी मुश्किल है क्योंकि इत्थे खावे बहुत है, दोवें काम मुश्किल ने जी, लिहाजा फिर असीं इत्थे ही लगने आ जा, कोशिश लेकिन हो सकती है, कोशिश जरूर कोशिश हो सकती है कि आप अपने आप को फिट रखें और टेंशन से दूर रखें। बहुत शुक्रिया, और ज्यादा से ज्यादा पानी पिए और मुंह पर भी पानी ज्यादा से ज्यादा डालें, ज्यादा पिंपल्स वगैरह निकल आए तो उनको टच नहीं करें, ज्यादा फेस को ज्यादा हाथ ना लगाएं। ये मेरी छोटी उम्र है जिन्हें बच्चों को हो जाता है। अच्छा, बड़ी मेहरबानी जनाब, बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच, थैंक यू सो मच, और सीमी जी, सीमी जी बहुत शुक्रिया जी, नाज भी आ गए, नाज नखरे पूरे हैं, नाज नखरे पूरे हैं जी, बहुत शुक्रिया, बड़ी मेहरबानी। लो जी, साढ़े अज के खास परौने सन जिन्होंने बाहरों आके सानू दस्या कि किस तरह अपने मुँह नूं और अपने कपड़ों और जिसम नूं तुसीं ठीक रखना जी। जी, इसके साथ ही इजाजत लेते हैं, टिल देन टेक केयर, अल्लाह हाफिज़। भाजी छोटे वड्डे सब का अगले पिछले अगे पिछे नाल सज्जे खब्बे सब रहने वाले का ख्याल रखो, अपना भी ख्याल रखो और मुँह नूं ज़्यादा साफ रखो, बीमारियां नहीं होंगे, रब रखा।